Recording. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. آج ان شاء اللہ تعالیٰ ہم سورہ فاتحہ پر ہی سبق آج پڑھائیں گے، اور مجھے نہیں لگ رہا کہ ہم آج بھی اس کو مکمل کر سکیں گے، کیونکہ اس کے مضامین بہت ہی گہرے ہیں اور بہت تفصیل طلب بھی ہیں اگر ہم ان کی ڈیپتھ میں جائیں. اگر ہم صرف بالکل سرسری اوپر سے دیکھیں تو بہت سمپل بھی ہیں، اور یہی اسے کہتے ہیں اردو میں سہلے ممتنع، کہ یہ اس کی ایک ایگزامپل ہے کہ انتہائی سہل بھی ہے اس کے مضامین، لیکن ڈیپتھ میں جائیں گے تو بہت ڈیٹیل بھی ہے. یہی خاصا ہوتا ہے، جس طرح لاسٹ ٹائم بھی اگزامپل دی تھی کہ ایک سمندر کا، کہ سمندر کے کنارے آپ کو اس کی وسعت کا اندازہ نہیں ہوتا، آپ کو اس کے جوش کی طرف ایک گلمپس ملتی ہے، اس کی وسعت کی طرف ایک گلمپس ملتی ہے. وہ چیخ چیخ کر اپنی بڑائی کا اعلان نہیں کرتا، صرف ایک اشارتاً کنایتاً بات کرتا ہے. تو اسی طرح سے ہی سورہ فاتحہ جو ہے وہ قرآن کی گہرائی کا، قرآن کے علم کا اور رب تعالیٰ کے کلام ہونے کا، اس کے اوپر ایک انتہا درجے کی ایک دلالت کرتی ہے، اس کے اوپر دلیل کرتی ہے. اور اسی طرح سے ہی اپیرنٹلی اس کے مضامین بڑے سمپل سے لگتے ہیں، لیکن جیسے جیسے آپ اس کی لیئرس پیل آف کرتے ہیں تو یو گیٹ ٹو نو کہ اس کے اندر ایک مختلف مفاہیم کا ایک سمندر ہے جو معجزہ ہے. تو اسی طرح سے لاسٹ ٹائم تو ہم نے بس اس کی پہلی اور دوسری لیئر کو ہی دیکھا تھا، اور تیسرا ہم اس کی ورڈ بائی ورڈ ڈیٹیل میں جانے کی کوشش کرنے لگے تھے، اور بس اسی سے انشاءاللہ تعالی آج بھی ہم آغاز کریں گے. اسی میں اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے جو سرسری طور پر اس کو دیکھا تھا، تو ہم نے کہا تھا کہ جو اس کے پہلی تین آیات ہیں، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، و مالک یوم الدین، یہ رب تعالیٰ کی ایک ربوبیت جو رب العالمین سے، اور رحمان اور رحیم سے اس کی رحمت، اور مالک یوم الدین سے عدالت. یہ تین اس میں ٹرمینالوجیز ہیں جن کو ہم ایکسپلین کریں گے، اور یہ ہی انسان کا پہلا ادراک ہے، رب تعالیٰ کے ساتھ تعارف ہے پہلا، اور یہ پوائنٹ اے ہے جو ہم نے لاسٹ ٹائم پوائنٹ اے اور پوائنٹ بی ڈسکس کیا تھا، کہ اس کی ابتدا کہاں سے ہے. یہاں سے اس کو اپنی اوریجن کا پتہ لگتا ہے کہ یہ میری ابتدا ہے، اور اس کا ادراک ہوتا ہے، اور اس ادراک کے ساتھ ہی اس کا طرز عمل واضح ہو جاتا ہے جو عبادت اور استعانت کی شکل میں سامنے آتا ہے. اور اسی طرز عمل کے اوپر فوراً رب تعالیٰ کے حضور التجا کرتا ہے کہ یا اللہ تعالیٰ، یہ میرا ویژن تو ہے اور میرا مشن تک پہنچانے میں میری مدد فرما دیں، اور مجھے وہ راستہ دکھا دیں جو کہ تیرے ان لوگوں کی طرف مجھے لے جائے جن کے اوپر تو نے انعام کیا تھا، اور جو سیدھے راستے کے اوپر تھے، اور جو کہ نہ کہ تیرے غضب میں مبتلا ہوئے اور نہ ہی گمراہ ہوئے. اور اسی طرح یہی چیز پہلی جو ادراک ہے وہ آداب دعا ہے، طرز عمل استحقاق دعا ہے، اور چوتھی جو اہدنا الصراط المستقیم یا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اس کی دعا ہے یا التجا ہے. تو یہاں تک ہم لوگوں نے اس کو دیکھا تھا، اور اس کے بعد ہم نیکسٹ آگے بڑھے تھے سورہ فاتحہ کے پہلے لفظ الحمد کی طرف، الحمد للہ کی طرف، اس کو ہم نے تھوڑا سا دیکھنا شروع کیا تھا. لیکن میں چاہوں گا اس سے پہلے ایک ہمارا پینڈنگ ایک چیز رہ گئی تھی، جو پچھلی دفعہ کے لیکچر میں ایک کوشچن اٹھایا تھا ہم نے کہ ہم ایک صاحب ہیں دین محمد، ہم دیکھیں گے کہ انہوں نے تھاؤزنڈ آف مائلز پیدل وہ چلے تھے، اور وہ کون تھے، کیا تھے. اور یہ حقیقت ایک حقیقتاً ایک واقعہ، اور کوئی بہت پرانا 100 سوا 100 سال پرانا واقعہ ہے. میں آپ کو بلکہ دکھاتا ہوں. جی، یہ مولانا ابو الکلام آزاد کی ایک تحریر ہے، اس میں ان کی ایک بک ہے ام الکتاب کے نام سے، جو زیادہ جسے میں ریفرنسز لے رہا ہوں. ام الکتاب بیسیکلی سورہ فاتحہ کی تفسیر ہے، کوئی کم و بیش کہہ لیں کہ رفلی 300 یا 300 سے زائد صفحات پر مشتمل یہ تفسیر ہے، جو صرف اور صرف سورہ فاتحہ کی انہوں نے کی ہے. بہت خوبصورت بک ہے، لکھنے میں بھی ان کا انداز کمال کا ہے. اگر کسی کو اردو ادب سے شغف ہو تو بہت خوبصورت لکھنے والے ہیں یہ. انہوں نے اس کا دیواچ اس کی جو بک ہے اس کا ٹائٹل نام کیا، انتصاب ہے اس کا، کسی کے نام کیا، اور وہ شخص ہیں دین محمد کندھاری. یہ ان کی اپنی رائٹنگ ہے، ہینڈ رائٹنگ، رائٹ سائڈ پہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ ان کی اپنی رائٹنگ.
और उस पे उन्होंने लिखा था, ये 13 सितंबर 1931 का वाक्य है, तो उस लिहाज से आप देख सकते हैं कि इसको अभी 100 साल भी नहीं हुए। तो ये कहते हैं कि गालिबन दिसंबर 1918 का वाक्य है कि मैं रांची में नजरबंद था, रांची एक जगह इंडिया में, ईशा की नमाज से फारिग होकर मस्जिद से निकला तो महसूस हुआ कोई शख्स पीछे आ रहा है, मुड़कर देखा एक शख्स कंबल ओढ़े खड़ा था। मैंने पूछा आप मुझसे कुछ कहना चाहते हैं? हाँ जनाब, मैं बहुत दूर से आया हूँ। आपस में डायलॉग हो रहा है उनका। कहाँ से? सरहद पार से। यानी कि कहाँ से, इन्होंने पूछा अबुल कलाम आजाद ने, और जवाब दिया उस शख्स ने सरहद पार से। फिर पूछा अबुल कलाम ने यहाँ कब पहुंचे, तो वो शख्स जवाब देता है कि आज शाम को पहुंचा, मैं बहुत गरीब आदमी हूँ, कंधार अफगानिस्तान से पैदल चलकर क्वेटा पहुंचा। वहां चंद हमवतन सौदागर मिल गए, उन्होंने नौकर रख लिया और आगरा पहुंचा दिया। ट्रेवल आपको पता है उस वक्त क्या मीन्स थे? आगरे से दोबारा पैदल चलकर यहाँ आया हूं। तो अबुल कलाम आजाद ने पूछा अफसोस तुमने इतनी मुसीबत क्यों बर्दाश्त की, तो उसका जवाब जरा सुनिएगा। वो कहता है कि इसलिए कि आपसे कुराने मजीद के बाज मुकामात समझ लूं। मैंने अल हलाल और अल बलाह का एक एक लफ्ज पढ़ा है। ये दो मैगजीन्स थे जो अबुल कलाम आजाद शाया किया करते थे उस वक्त, अल हलाल और अल बलाह। ये शख्स चंद दिन तक ठहरा, फिर यकायक वापस चला गया। वो चलते वक्त इसलिए नहीं मिला कि उसे अंदेशा था मैं उसे वापसी के मुसारिफ के लिए रुपया दूंगा, और वो नहीं चाहता था कि इसका बार मुझ पर डाले। उसने यकीनन वापसी में भी मुसाफत का बड़ा हिस्सा पैदल तय किया होगा। मुझे उसका नाम याद नहीं, मुझे ये भी नहीं मालूम कि वो जिंदा है या नहीं, लेकिन अगर मेरे हाफिजे ने कोताही ना की होती तो मैं ये किताब उसके नाम से मंसूब करता। ये उनकी वफात के बाद या इस किताब की इशाअत के बाद उस शख्स वो शख्स मंजरे आम पर आए थे। उनका नाम दीन मोहम्मद कंधारी था, कंधार के रहने वाले थे। ये तर्ज अमल था हमारे असलाफ का। और ये वो शख्स अपेरेंटली कोई बहुत ज्यादा बड़ा स्कॉलर भी दिखाई नहीं दे रहा, वरना वो लिखते के इल्म वाला आदमी था या क्या था। वो सिर्फ क्या कर रहा है कि मैं सिर्फ इसलिए आया हूँ, कंधार से मैं पैदल चला हूँ, और वहां से चलता चलता मैं क्वेटा, क्वेटा से मैं आगरा, और आगरा से रांची तक पैदल आया हूँ आपके पास, सिर्फ इसलिए कि कुरान हकीम के, कुरान मजीद के बाज मुकामात समझ लूं। एक सवाल है मेरे लिए भी और आपके लिए भी कि हम कितनी मशक्कत काटते हैं कुरान को समझने के लिए, सिर्फ इस नुक्ता निगाह से कि ये रब का कलाम है। तो मैंने कितनी मशक्कत काटी आज तक, मैंने अपने आप के ऊपर कितनी मशक्कत झीली कि मैं इसको समझूं। तो बस ये एक साहब थे दीन मोहम्मद कंधारी, इसी के साथ इंतसाब है इस उम्मुल किताब का, और ये टाइटल पेज है इसका, और ये इनकी अपनी राइटिंग है, इसलिए मैंने नहीं पढ़ी कि यहाँ से जरा पढ़ना आसान था। तो अब्दुल कलाम आजाद ने इसको अपनी राइटिंग में लिखा हुआ है, और अपनी सबसे अहम तरीन तसनीफ उमुल किताब को उन्होंने इसके नाम से मंसूब किया हुआ। तो बस अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमें भी ये तर्ज अमल, तर्ज फिक्र अता करें कि हम भी कुरान हकीम को इस तरह से ही पढ़ने की कोशिश कर सकें। तो बस इसी इतफा करते हुए इसी से आगे चलते हैं इंशा अल्लाह ताला। हम अब इसके पहले वर्ड के ऊपर थे, अल्हम्द के ऊपर, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसमें हमने कहा था कि पहला लफ्ज हमने देखा था अल्हम्द, इसको हमने डिफाइन किया था। अल्हम्द कुल तारीफ, कुल शिक्र, दोनों चीजों के लिए आता है, और तारीफ भी इसलिए कि जब आपके आगे इदराक होता है, जो हमने पढ़ा भी था इलाक इकबाल की वो नज़म, इस रूह अर्दी आदम का इस्तकबाल करती है, खोल आम जमी देख, फलक देख, फिजा देख, मशरक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। जब इंसान को इदराक होता है कि वो इस जमीन के ऊपर कनेक्ट करता है अपने आप को पॉइंट ए से, यानी कि अपने ओरिजिन अल्लाह ताला तक पहचान लेता है, उसको जब इसका इदराक होता है तो पहली चीज जो निकलती है अल्हम्द, शुक्र निकलता है, और दूसरी चीज तारीफ। तारीफ भी क्यों ना हो उसकी, असल में तो तारीफ होती है खालिक की, ना के तखलीक की। जो इंसान अपने चार सू देखता है, जिस तरह उसको एक पैटर्न नजर आता है, एक एब्स्ट्रैक्टनेस में भी, एक एब्स्ट्रैक्ट जो आपके ये चीजें, जिस तरह जंगल है, जंगल को आप ऊपर से देखें या पहाड़ों पे जब आपको दरख्त नजर आते हैं, तो ये एब्स्ट्रैक्ट है, ये एब्स्ट्रैक्ट आर्ट है अल्लाह ताला का, लेकिन उसके अंदर भी आपको हुसन नजर आता है। और अल्लाह ताला का जो जो सन्नाई है, जो तख्लीक है, उसके अंदर जिस किस्म की कोऑर्डिनेशन है, जितनी अरेंजमेंट है, जितनी ऑर्गेनाइजेशन है,
उसको देखता तो आपका आपकी नजर अगर वहां जम जाए और आप उसी तक महदूद कर लें अपने आप को, तो ये आपकी कोताही है। अगर आप उसके जरिए उसके खालिक तक पहुंचते हैं तो आप चारों नाचार मजबूर हो जाते हैं उस तारीफ के लिए। क्यों? कि जिसकी सन्नाई, जिसकी तख्लीक इस कदर खूबसूरत है तो वो जात किस कदर खूबसूरत होगी। और यही बेसिकली जिसे हम बचपन से वो पढ़ते हैं ना, इश्क़े हकीकी, यही इश्क़े हकीकी है। यही चीज आपको आपको जो मजबूर करती है कि आप उस जात की तकदीस करें, उस जात की आप बड़ाई बयान करें, उस जात की तारीफ करें जिसने ये बनाया। क्योंकि जहां पर हुसन होगा, जहां खूबसूरती होगी, और रब ताला से ज्यादा खूबसूरत जात कौन होगी जिसने इस कदर खूबसूरती तख्लीक की है, तो कुदरती अमर है इस बात का कि आपको ये चीज उस तरफ ले जाएगी। कशां कुशां ना कुशां, कि आप चाहें या ना चाहें उस तरफ आप लाजमी जाएंगे। किस तरफ? कि आप तारीफ करें। किस लिए? कि जिसने इस कदर हुसन तरतीब दिया। क्यों? कि जिसने इस कदर हुसन तरतीब दिया तो वो जात खुद किस कदर हसीन होगी। तो तारीफ तो उसी के लिए ही है। वो बड़ी खूबसूरत बात लिखी भी बल्कि मौलाना ने, लिखते हैं कि जब निगाह, जब हुसन मौजूद हो तो निगाह इश्क क्यों ना हो। तो बड़ी खूबसूरत बात है कि इंसान के आगे जब मार्फत की राह खुलती है तो वो, तो जो कुरान जो उसको बताता है तो यही कहता है कि उसके लिए जो मार्फत है, हक की जो राह है, वो सिर्फ कायनात के जो इसकी खिलकत है, जो इसकी तख्लीक है, इसमें तफक्कुर में है, इसमें तदब्बुर में है, इसमें अकल से काम लेने में है, इसमें फिक्र करने से है, सोचने में है। और यही चीज उसको ले जाती है उस रब ताला की तरफ, उस रब, उस अल्लाह की तरफ। यहाँ हमने पढ़ा था कि ये जो अल्लाह है, इसका इसके ऊपर जो पाई जाती है ग्रामेटिकली, क्या है ये इसमें जामिद है या इसमें मुश्तक है? इसमें जामिद है तो अल्लाह, जामिद से मुराद ये कहीं से ड्राइव नहीं हुआ हुआ, ये हम इसको अल्लाह ही लेंगे। और अगर हम इसको ड्राइव समझेंगे, मुश्तक समझेंगे, तो फिर हम ये जो उसके ऊपर राय पाई जाती है वो ये कि इलाह इसका मादा है और अल इलाह से अल्लाह बना है। और अगर ये इसको इसी मायनों में लें तो ये वाला मादा मुख्तलिफ और जुबानों में भी, अबरानी में, सरयानी में, आरामी में, मुख्तलिफ और जुबानें हैं, जिस तरह से जो अरबी की बहनें हैं जिन्हें हम कहते हैं, वहां पर जो बेसिकली सेमेटिक लैंग्वेजेस जिन्हें कहा जाता है उसमें ये पाया जाता है। लेकिन बहरहाल ये फर्क इससे कोई वाकया नहीं होता, हम इसको किसी तरह से भी देखें। लेकिन असलन बात जो इससे सामने आती है वो ये है कि ये रब ताला का अपना नाम, और इसके अंदर सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि हम अल्लाह ताला को जिस भी नाम से जानते हो, जब हम इसको अल्लाह कहेंगे तो सारी चीजें इसके साथ कनेक्ट होती चली जाएंगी। मिसाल के तौर पर मैं कहूँ कि अल्लाह रहीम है, अल्लाह रहमान है, अल्लाह कहार है, अल्लाह जब्बार है, अल्लाह सत्तार है, वदूद है, वो जो कुछ भी है वो एक वक्त में आपके सामने एक सिफ्त आ रही है उसकी। लेकिन जब आप अल्लाह कहेंगे तो रब ताला की वो आपके सामने, आप रब ताला का वजूद का वो तसव्वुर आपके सामने आएगा, ये तमाम की तमाम सिफात से मुत्तसिफ है। यानी कि तमाम की तमाम सिफात जिनका हमने अभी नाम लिया, इसमें से चंद सिफात हैं, यानी कि आप अल्लाह ताला को जो वो 99 नाम भी जो आप लेते हैं वो भी सिफाती नाम है। अगर आप कहीं पर भी पढ़ेंगे ना, आपको नजर आएगा ये रब ताला के सिफाती नाम है, कि हर लफ्ज से, हर नाम से एक रब ताला की सिफत जाहिर होती है। लेकिन जब आप अल्लाह कहेंगे तो आपके सामने उस हस्ती का वजूद आएगा जो तमाम सिफात से मुत्तसिफ है, जिनमें वो तमाम नाम और जितने भी रब ताला के नाम हैं जो खूबसूरत हैं, बल्कि रब ताला कहते हैं ना, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहू बिहा, कि अल्लाह ही के लिए है तमाम खूबसूरत नाम, तो चाहिए कि उन्हीं से उसको पुकारो। कि रब ताला खुद भी कहते हैं कि मुझे खूबसूरत नामों से पुकारो। तो जब अल्लाह कहते हैं तो अल्लाह का वो वजूद सामने आता है जो तमाम सिफात से मुत्तसिफ है, तमाम खूबसूरत नामों से मुत्तसिफ है। तो ये पहली आपकी जो डेफिनेशन है अलहम्द की, कि अलहम्द कर रहे हैं किसके लिए? अल्लाह के लिए। अब दूसरी बात फिर आगे आती है, अल्लाह कौन? अल्लाह जो रब्बुल आलमीन है, और रहमान है, और रहीम है, मालिक यौमिद्दीन। अब ये तीन चीजें हमने लास्ट टाइम भी पढ़ी थी, इकट्ठी थी, इसको हम इधर भी देख लेते हैं। ठीक है, ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हमने कहा था कि ये जो है अल्लाह की अब तमाम की तमाम सिफात चल रही है। ये सिफ नंबर एक, सिफ नंबर दो, सिफ नंबर तीन, और ये सिफ नंबर चार। ठीक है, अल्लाह कौन? नंबर एक जो रब्बुल आलमीन। अच्छा, मेरे से लास्ट टाइम थोड़ा सा सहव हुआ था इसमें, मेरा ख्याल है कि वो बताते हुए रब्बुल आलमून पढ़ गया था, इसको उसमें माजरा चाहता हूँ। तो ये रब्बुल आलमीन पढ़ेंगे जब ये मजरूर हो रहा है यहाँ पर, तो ये रब्बुल आलमीन बना यहाँ पर। और इसी तरह से अर्रहमानी अर्रहीमी, ये दोनों भी मजरूर हैं, और मालिक यौमिद्दीन ये भी मजरूर आया। तो ये तमाम की तमाम सिफात बनकर आई है अल्लाह की।
तो अल्लाह ने अपना जो पहला तारुफ करवाया वो इन चार सूरतों में, रब्बुल आलमीन, अर रहमान, अर रहीम और मालिक यौमिद्दीन। तो यहाँ तक अगर बात हमें समझ में आ गई है, अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं। हम सबसे पहले पहचानते हैं कि जब अल्लाह ताला सबसे पहली बात अपने आप को जब रब कहते हैं तो रब है क्या? ये इस लफ्ज रब के अंदर एक कह लें कि समंदर है अल्फाज का, मायनी का, और आप पहुंच नहीं सकते कि जब वो इसको इंसान देखना शुरू करता है कि ये चीज कहाँ से कहाँ जाती है। मैं छोटी सी बस इसमें एक गुफ्तगू का इब्तदा करता हूँ कि जी मैं इब्तदा ये करता हूँ कि जब हम रब ताला को पहचानते हैं तो सबसे पहले हमारे जो जेन में आती है बात वो किसकी आती है? रब का मायनी, लफ्ज ही मायनी, आपने वो अरबी जो उन्होंने पढ़ी है उन्हें मालूम होगा, रब्बुद्दार कहते हैं घर के मालिक कुछ ऐसे। फिर इसका लफ्जी मायना जो है वो आता है पालने वाले का भी। ठीक है, अब अगर मैं थोड़ा सा कहूँ कि ये जो रब है ना लफ्ज, ये भी अरबी के अलावा और बाकी जुबानों में भी सिमेटिक लैंग्वेजेस में अगेन ये इस्तेमाल होता है। और ये रिबाई का लफ्ज जो आपने अक्सर सुना होगा जो ज्यूज इस्तेमाल करते हैं, रिबाई जो अपना पुरोहित होता है, जो उनका मौलवी होता है इन अदर वर्ड्स, उसको रिबाई कहते हैं। ये भी लफ्ज उसी से ही बना हुआ है, रिबाई भी रब से ही बना हुआ है। और ये अबरानी में लैंग्वेज में इस्तेमाल होता था, रबी कहते थे इसको ही। अल रबी का जो मतलब असल आता है वो है पालने वाले का, लेकिन जो लुगत में इसकी डेफिनेशन की जाती है वो ये है, हुआ इंशा अशयुन हाला फहालन इला हद तमाम, यानी किसी ऐसी चीज को यके बाद दीगरे उसकी मुख्तलिफ हालतों और जरूरतों के मुताबिक नशो नुमा देना ताकि वो अपनी हद कमाल तक पहुंच जाए। ये लफ्ज मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, इसे गौर से सुनिएगा रब की डेफिनेशन को। किसी चीज को यके बाद दीगरे उसकी मुख्तलिफ हालतों और जरूरतों के मुताबिक इस तरह नशो नुमा देते रहना कि अपनी हद कमाल को पहुंच जाए। यानी कि अगर आप कहें कि आपने रोज किसी किसी शख्स को खाना खिला दिया तो ये उसका उसकी उसका करम होगा, एहसान होगा, लेकिन ये रब वाली बात नहीं। इसी तरह आप कहते हैं कि आपने किसी के बच्चे की स्कूल की फीस आपने अदा करना शुरू कर दी तो ये भी एक अदर आपका एहसान ही है उसके साथ, लेकिन रब वाला मामला नहीं। रब वाला मामला अगर आपने समझना हो ना तो आपको देखना पड़ेगा सबसे पहले जो उसकी एक बहुत मिनिमल दर्जे में, बहुत ही मिनिमल दर्जे में जो चीज सामने आ सकती है ना वो है एक माँ की हस्ती। माँ अपने बच्चे को पैदा करने के बाद उसके साथ उसकी जब तक कि वो एक पहुंच नहीं जाता एक सर्टेन एज तक जहां वो अपने काम खुद नहीं करना शुरू कर लेता, उसके साथ क्या करती है? उस कंडीशन को जहन में रखें कि उसकी तमाम की तमाम उसकी जरूरतों की हिफाजत करना जब वो बिल्कुल नौजायदा बच्चा है उसके निके, वो तो सिर्फ उस वक्त टांगे और बाजू जो है हिलाने के अलावा तो वो कुछ नहीं कर रहा, उसकी एक एक जरूरत का और उस जरूरत का ख्याल भी उसकी जरूरत के मुताबिक रखना है कि जिस वक्त जिस चीज की उसको जरूरत है वो उसकी माँ की क्लॉक ऑटोमेटिकली असाइंड है उसके साथ, और वो माँ ऑटोमेटिकली उसकी परवरिश कर रही है अपने हाथों में लेकर उसको पैदा करने के बाद से लेकर उसको एक सर्टन टाइम फ्रेम तक, और उसकी कोई जरूरत बच्चे की कोई एक दो तीन कोई लिमिटेड जरूरतें नहीं होती, उसकी एक कहने के एक सेट ऑफ रिक्वायरमेंट्स होती हैं जिसको पूरा करना है और उसको ठीक ठीक उस टाइम पर पूरा करना है, और उसको उसी ही तरह से, और उसमें माँ ने अपने आराम का ख्याल नहीं रखना बल्कि बच्चे के आराम का ख्याल रखना है। अगर आपके सामने छोटा सा ये एक तसव्वुर हो तो ये एक रबूबियत का बड़ा ही एक महदूद सा तसव्वुर है, क्योंकि उसको उस माँ ने उस बचपन में, जब वो बचपन भी क्या कहना चाहिए, जब वो नौजायदा था दूध पी रहा था तो उसको दूध पिलाने से लेकर उसकी उसकी सॉलिड डाइट तक, फिर उसका हाथ पकड़कर उसको चलाने तक, फिर उसको बड़ा करने तक, फिर उसको चीजें सिखाने तक, उसकी हर स्टेज पे जाके उसकी उस बच्चे की रिक्वायरमेंट के मुताबिक जिस तरह से उसकी परवरिश की, तो ये कह लें कि ये एक बड़ी महदूद सी एक उसकी तसव्वुर है उसका रबूबियत का। अब जरा इसी पे एक और सवाल अगर मैं आपसे पूछूं रब ताला की रबूबियत का, कि जरा सोचिए कि जिसने माँ के अंदर ये सिफ्त पैदा की है वो खुद कितना बड़ा रब होगा। क्वेश्चन ये है, इनफैक्ट इट्स नॉट अबाउट कि हम माँ की तारीफ कर रहे हैं, हम तारीफ उस जात की कर रहे हैं, उस जात की रबूबियत समझने की कोशिश कर रहे हैं जिसने माँ के अंदर ये वस्फ पैदा किया है कि वो अपने बच्चे की परवरिश करे। तो जो रब ताला रब्बुल आलमीन है, अब इस तरफ आइए, अगर जो रब ताला रब्बुल आलमीन है तमाम जहानों का पालने वाला है, तमाम जहानों का रब है, जरा उसकी रबूबियत का जायजा लीजिए, उसकी रबूबियत को समझने की कोशिश कीजिए, तो आपकी अकल का कोई ऐसा
दायरा नहीं है जो फिल कर सके आप उसको। आपकी आपको मानना पड़ेगा कि अपनी आपकी जात, आपकी अकल लिमिटेड है, वो एक सर्टन टाइम फ्रेम से, एक सर्टन पैरामीटर से बाहर नहीं जा सकती जहां जाकर के वो रब की रबूबियत को पहचान सके। इसी तरह मैं छोटी सी एक बात आपसे मैं एक और भी करता चलूं कि जिस तरह आप जिंदगी दुनिया में देखते हैं ना, आपके सामने ही है कि आपको अच्छी तरह से पता ही है कि आगाज जिंदगी का जो है वो किससे है। अल्लाह ताला खुद भी कहते हैं कि जो जिंदगी का आगाज है वो पानी से है, वजालना मिनल माई कुल्ल शयइन हय, कि हमने हर जिंदा चीज जो है वो पानी से पैदा की। मैं सिर्फ एक पानी का ही आपके सामने, एक आप मोटरसाइकिल रखें अपने सामने, वो क्या है, उसको कैसे करेंगे। अब दुनिया में जितने भी एलिमेंट्स हैं, अनासर हैं, कि तरतीब क्या है, अब ये सारी की सारी तरतीब अगर आप थोड़ा सा भी गौर करें तो एक इंतहाई अदल के साथ है हर चीज। अगर वो चीज अदल से हट जाए तो हर चीज तबाह बर्बाद हो जाए। और इसकी बहुत बड़ी एग्जाम्पल लास्ट टाइम मैं ख्याल दी थी यूनिवर्स की भी। यूनिवर्स की जो जितने भी इस वक्त ऑब्जेक्ट्स हैं, जो जो टेरेस्ट्रियल बॉडीज हैं, ये सारी की सारी एक ग्रेविटेशनल पुल के साथ मुंसलिक हैं एक दूसरे के साथ। आप इस ग्रेविटेशनल पुल के अंदर जो बिल्कुल एक कह लें कि हवा के अंदर मुअल्लक हैं ये सारे बड़े बड़े अजसाम, जिसमें जमीन की हैसियत एक आई वुड लिटरली से के पेंसिल की एक नोक के बराबर भी नहीं है इस पूरी कायनात में, बल्कि इससे भी गुम हो जाती है बिल्कुल इसकी, जैसे ही आप इसकी पिनहाइयों में जाते हैं इस कायनात की। तो ये इतने इतने बड़े ऑब्जेक्ट्स इस ग्रेविटेशनल पुल के साथ रब ताला ने खड़े किए हुए, तो ये कैसे, ये सारा का सारा अदल कैसे, ये सारी की सारी तरतीब कैसे। बल्कि वो इकबाल का भी जो कहते हैं ना वो जिंदगी क्या है अनासर का जहूर है तरतीब, मौत क्या है इन्हीं अज्जा का परेशान होना। तो ये रबूबियत है कि एक दुनिया में बख्शिश का और तकसीम का रब ताला का एक पूरा निजाम मौजूद है। और सिर्फ यही नहीं कि उसने इन चीजों को बनाकर छोड़ दिया, नहीं, उनकी तकसीम का एक सिलसिलाकार है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन का, उनकी एप्लीकेशन का, उनकी डिस्ट्रीब्यूशन का, उनके पूरे पूरे सोल्ड, उनके जो डिस्ट्रीब्यूशन रब ताला के पास है, और अल्लाह ताला उसकी डिस्ट्रीब्यूशन का अल्लाह ताला ने पूरा मैकेनिज्म एक बनाया हुआ है। और हर जगह पर हर उस शख्स को और हर उस जरिए को जिसको जो चाहिए उसको उसकी जरूरत के मुताबिक मिल रहा है। तो एक बहुत बड़ा एक अदल है रब ताला का जो इस कायनात में जहूर पजीर है, और उसकी रबूबियत की एक बहुत आला दलील है। मैं वाटर साइकिल की जैसे बात कर रहा था ना, मैं वाटर साइकिल की सिर्फ एक बात करूं तो अल्लाह ताला ने कहा जैसे वंजलना मिनस समा ईमान बिकादरिन, कि हमने आसमान से खास अंदाजे के मुताबिक जो है वो पानी नाजिल किया, कदर के प्रयोग कीजिए ठीक है, खास अंदाजे के मुताबिक हमने राइट मैयर जिसे कहते हैं नाजिल किया। फअस्कन्नाहु फिल अर्द, अब ये आपको वैसे तो पढ़ेंगे तो मिहल पढ़ते हुए वैसे आप चले जाएंगे कि अस्कन्नाहु, हमने इसको सकून अता किया जमीन में, कि आसमान से पानी बरसाया और हमने अस्कन्नाहु फिल अर्द और उसको हमने जमीन में सकून अता किया। वह इन अला दहाबिन बिही लकादिरून, और अल्लाह ताला कहते हैं हम इस पर भी कादर है कि उसे वापस ले जाएं। अब चलें इसके बाद दूसरी भी एक और जगह देख लेते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं वह इन मिन शयइन इल्ला इंदना खजाइन, अल्लाह ताला कहते हैं कि कोई शय नहीं जिसके हमारे पास खजाने ना हो, वमा नुनज्जिलुहु इल्ला बिकदरी मालूम, और हम उसको नाजिल नहीं करते मगर एक मुकर्रर मिकदार के मुताबिक। ये किस लिए, ये किस लिए, ये कदर यहाँ पर भी आया, ये कदर यहाँ पर भी आ रहा है, ये कदर यहाँ पर भी आ रहा है, ये किस लिए। रब ताला एक राइट मैयर के साथ जो नीडेड नीडफुल चीजें हैं इस पूरी नौ इंसानी की, इस कायनात की, वो नाजिल कर रहे हैं, ये बता रहे हैं, ये अल्लाह ताला ने पहले से पहले दिन से उसके अंदर अल्लाह ताला ने रख छोड़ी है, तो इट सेल्फ किया है ये। अब मैं सिर्फ एक बात यहाँ वापस आता हूँ कि अनजलना मिनस समाए ईमान बिकदरिन फअस्कन्नाहु फिल अर्द, मैं ये बात पे थोड़ा सा जोर इसलिए दे रहा हूँ कि ये मेरी कुछ आंखों देखी चीजें हैं, मैं थोड़ा सा आप तक इसको शायद आई डोंट नो कि मैं अपनी आंखों की बात किस हद तक आपको पहुंचा सकता हूँ। वाटर साइकिल आपके सामने जो दरिया है, अगर आप इसके पीछे आप ट्रेस करें इसको कि ये दरियाओं का जो रूट है ये कहाँ तक जाता है, ये एक अनबिलीवेबल एक पूरा का पूरा फेनोमिना है। आई डोंट नो, ऑब्वियसली शायद कुछ लोगों ने इसको थोड़ा स्टडी किया हो या देखा हो। मैंने इस वाटर साइकिल को टू द डेप्थ्स ऑफ एक एक कतरा इकट्ठे होते देखा, तो मुझे कोई बड़ी बात ही मैं कर रहा है, इट्स नॉट कि आई एम द ओनली वन, और भी लोग हैं हमारे साथ जो जिन्होंने देखा, और भी लोग जाते हैं जो ट्रैकिंग पे। अब मैंने तकरीबन आई वुड से तकरीबन 200+ किलोमीटर पैदल ट्रैक किया हुआ है पूरा का पूरा, बालतोरो ग्लेशियर सारा,
और उसके बाद आगे वाइन ग्लेशियर और टूवर्ड्स अली कैंप, और काफी एक लंबा ट्रैक है पूरा ग्लेशियर्स के ऊपर, दो तीन ग्लेशियर्स हैं जिनको देखने का इत्तेफाक हुआ है मुझे। अब मेरे लिए बड़ा हैरत अंगेज था, लाइक जैसे ही आप ये सरदू से आगे आप निकलते हैं, आपके ये तेज नाले आप देखते हैं जो बहुत तूफानी स्पीड में जा रहे होते हैं, तो ये सारे के सारे छोटे आके आके इंडस रिवर बना रहे हैं, जैसे इंडस रिवर इस तरह बन रहा है जो सारे ऊपर से आपके आके एक नाले कनेक्ट होते हैं। लेकिन जैसे ही आप बालतोरो ग्लेशियर पे जाते हैं और उसके साथ दरिया एक फ्लो करता है स्टार्ट में, और आप जैसे उसको फर्दर ट्रैक करते चला जाते हैं ग्लेशियर के ऊपर जब जाते हैं, तो वो ग्लेशियर तो नजर ही नहीं आता, और वो ग्लेशियर नीचे आपके उसके ऊपर चट्टाने ही चट्टाने, पत्थर ही पत्थर, पूरा पत्थर। और वो ट्रैक करते हुए मैं 2 दिन तक मुझे तो समझ ही नहीं आई कि ये इस कदर पत्थर क्यों है यहाँ पर, इस कदर पत्थर क्यों है। मैं सोचता रहा सोचता रहा, उसका खुदा खुला मुझे जाके बिल्कुल आखिरी सेकंड लास्ट डे हुआ ये कि हम जब इधर से कंकॉर्डिया से आगे निकले और वहां पर जाकर आई वाज सरप्राइज के वहां पर मशरूम्स ग्रोथ थी ना, मशरूम, हर मशरूम के लिए बर्फ की मशरूम है, उसके ऊपर एक पत्थर पड़ा हुआ है और नीचे फ्लैट आइस है। आओ स्टार्ट थिंकिंग कि क्या मसला है। तो द वेरी फर्स्ट टाइम मुझे एहसास हुआ कि ये चट्टाने जो अल्लाह ताला ने ऊपर बखेरी हुई है, ये उसका सन एक्सपोजर कम कर रही है, कि है तो नीचे सॉलिड बर्फ। मैं कभी आपको इत्तफाक हुआ तो मैं वीडियो शायद भी दिखाऊंगा आपको कभी, अभी तो नहीं, मैंने रखी हुई अपने सामने, मेरे पास है तो सही, लेकिन आप देखें उसको तो आपको नजर आए कि अच्छा ये तो मशरूम ऊपर पत्थर है, तो उस मशरूम कैसे बन गया, नीचे बर्फ है। फॉर श्योर सन एक्सपोजर की वजह से वो बर्फ वहां से नहीं पिघल रही, साइडों से पिघल रही है, वो जहाँ पत्थर है वहां पर वो बर्फ ऊपर रह गई, वो मशरूम सा बन गया, और इसी तरह पीछे पूरा ग्लेशियर अल्लाह ताला ने ढाका हुआ है उसको, अल्लाह ताला ने उसको सुकून अता किया हुआ है, उसको ठहराया हुआ है एक खास अंदाजे के मुताबिक, किस लिए, ताकि उससे एक पूरा का पूरा वाटर साइकिल बना सकें। और फिर यही नहीं, जब उससे आगे आप जाते हैं तो लिटरली मैंने जमीन उससे बर्फ के ऊपर चैनल्स देखे हैं छोटे छोटे, एक एक सेंटीमीटर के, जहां से पानी एक एक ड्रॉपलेट्स वहां से आ रहा है, और वो ड्रॉपलेट आता आता नीचे आता है, फिर वो नीचे नालों में जाता है, और उसकी वो स्पीड क्या देखी हुई है हमने, वो स्पीड देखी हुई है कि नाले, हमें सुबह अर्ली निकलना था, एक दिन हमें सुबह 6 बजे, हम लेट हो गए, हमें 7 बज गए, और हमारा गाइड हमें मुस्तकिल कह रहा था कि अगर आप जल्दी नहीं करेंगे तो रास्ते में नाले चढ़ जाएंगे, यू विल नॉट बी एबल टू क्रॉस इट। हमने सीरियसली ही लिया उसकी बात को, बट इट लिटरली हैपेंड। हम जब पहुंचे हैं उसके किनारे तो उसमें कुछ इतने इतने बड़े पत्थर, मैं आपको लाइक जस्ट इमेजिन कि 2-2 3-3 फुट के बड़े बड़े पत्थर उस पानी के साथ फ्लो में ऐसे जा रहे थे जैसे कागज के टुकड़े हो, और इतना नॉइस, इतना शोर उन पत्थरों का कि आप उसमें से, इम्पॉसिबल का आप उसमें से क्रॉस कर सकें। तो वो उसने आगे कहा, जी मैंने तो आपको बताया था, देन वी हैव टू टेक अल्टरनेट रूट, हमें फिर वो ग्लेशियर्स में से, क्रेविसिस में से वो बड़ी मुश्किल एक रास्ता लेकर हमें जाना पड़ा जहां हमें पहुंचना था बेस कैंप पे अपने। तो एनीवेज बताने का मकसद ये था कि वो पानी की, उसका फ्लो, उसका रिदम, उसकी स्पीड, और ये तो वो उस पीछे ट्रेस करते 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 उसके कतरों तक जहां से वो चैनल चल रहे हैं, ये रब ताला का, मैं जब देखा था और उसके आसपास मेरे पहाड़, मतलब आई वाज अमेज्ड, मैं वो बता नहीं सकता जुबान में कि मेरे तरफ एक तरफ ब्रॉड पीक है, मेरे पीछे K2 है, मेरे आगे, वो आगे थोड़ा नजर वहां से नहीं आते, वो G1 G2 कहते हैं उन्हें, मशरूम है और गशरूम आगे आती है, वो G लॉ से नजर आती है। एनीवेज तो कीपिंग इट असाइड, लेकिन बात यह कि इतने इतने बड़े पहाड़ों के दरमियान वो ग्लेशियर अल्लाह ताला ने उनको सन एक्सपोजर से प्रोटेक्ट किया हुआ है, और माइल्स एंड माइल्स के ऊपर वो फैले हुए हैं वो ग्लेशियर्स, आप उसको सोच नहीं सकते कि रब ताला ने किस तरह से अंदाजे कायम किए हुए हैं, और उसकी क्या, उसकी सन्नाई है उसकी रबूबियत की, कि उसने इस वाटर साइकिल का इंतजाम कैसे किया हुआ है। और रब ताला कह भी रहे हैं, वइन्ना अला ज़हाबिन बिही लक़ादिरून, कि अगर हमारे पास तो पावर है, वी हैव द पावर टू कॉज इट टू वैनिश, हम चाहे तो उसको ले जाए, उसको गायब कर दें तुम्हारे लिए, और ये रब के लिए कोई मुश्किल नहीं है, और अल्लाह ताला के यहाँ जो खजाने हैं उसमें से अल्लाह ताला अपनी एक अंदाजे के मुताबिक नाजिल कर रहे होते हैं, ये उसकी शान रबूबियत का जहूर है। और डोंट यू फॉरगेट कि मैं ये बात कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ एक पानी के हवाले से, और पानी के बाद दूसरी चीज आपको पता है क्या है, जमीन, हवा, और ये हवाएं अगर ना चलें, और ये सारा का सारा वाटर साइकिल भी नहीं चल सकता उनके साथ, और इन हवाओं के साथ जो मैकेनिज्म है रब ताला का, इसकी रबूबियत का, इसकी तरतीब का, इसकी तकसीम का, यकीन हो अल्लाह ताला खुद कहते हैं, अल्लाहुल्लज़ी युरसिलु रियाह फतुसीरु सहाबन फयबसुतुहु फिस्समाई कैफ यशाउ वयजअलुहु किसफन फतरा الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون, कि अल्लाह ही की कार फरमाई है कि हवाएं चलती हैं, फिर हवाएं बादलों को छेड़कर हरकत में लाती हैं, फिर वो जिस तरह उन्हें चाहता है फिजा में फैला देता है,
उन्हें टुकड़े टुकड़े कर देता है। फिर तुम देखते हो बादलों में से मीन निकल रहा है। फिर जिन लोगों को बारिश की बरकत मिलनी थी मिल चुकती है, तो अचानक खुश हो जाते हैं। तो ये जो अनासिर हयात है, ये जो रब ताला ने पैदा किए हैं, ये इसके पीछे पूरा मैकेनिज्म है। एक तो वो जो हमने एग्जाम्पल जो शुरू की, जो माँ की एग्जाम्पल से, जरा जस्ट इमेजिन कि वो तो माँ एक बच्चे की परवरिश कर रही है, और यहाँ पर रब रब आलमीन है, तमाम जहानों की परवरिश कर रहा है। और यहाँ पर एक और पॉइंट मैंने टच नहीं किया, वो पॉइंट ये कि यहाँ पर रब ताला जमा में लाए आलम को, रब्बुल आलमीन भी तो हो सकता था ना, आलम का रब। ये रब के कितने आलम है, वी डोंट नो। रब्बुल आलमीन, ये इत्तेहा पेचीदा ये मुकाम है। आपके पास कोई ऐसा नहीं है जरिया कि आप रब ताला के आलम जान सके। कितने आलम है नहीं पता हमें, कौन कौन से आलम है हमें नहीं पता, किस तरह की कितनी जमीनें और हैं जहाँ रब ताला की तखलीक बसती है, हमें नहीं पता। और तो और दूसरी बात यह कि अभी तो हम सिर्फ इस एक आसमान की बात कर रहे हैं ना, जिसके दायरे में हम कह दें, तो ये तो आसमान बहुत ही महदूद सा है। और बल्कि वो इकबाल जो बात बड़ी खूबसूरत उसकी बात है, वो कहता है कि अपनी जो लाहगां जेरे आसमां समझाता मैं, कि मैं तो समझाता कि ये जो मेरी जो जो कैद खाना ना मेरा, मेरी जौला, जिसे कहते हैं ना आज बाजार में पाव है जौला, चलो इसकी नजर सुनी हो आप लोगों में से किसी ने। तो इकबाल कहता है अपनी जो लाहगां जेरे आसमां समझाता मैं, आबो गिल के खेल को अपना जहां समझा था मैं, बेहिजाबी से तेरी टूटा निगाहों का तलिस्म। बहुत खूबसूरत बात है। अब ताला कहते हैं तेरी बेहिजाबी से, अल्लाह ताला जब तू मेरे पर आश्कार हो गया, जब मैंने गौर व फिक्र किया और मुझे मेरे सामने ये हिजाब खुल गए तेरे सारे, तेरी इस रबूबियत के, तेरी इस इलाहियत के, तेरी इस कायनात के, तेरी इस तख्लीक के, बेहिजाबी से तेरी टूटा निगाहों का तलिस्म, एक रिदाए नीलगुं को आसमां समझा था मैं, कि मैं तो इस आसमां को, इस छत को, इस पहले आसमान को, इस पहली छत को ही कुल समझ बैठा था। इश्क एक जस्त ने तय कर दिया किस्सा तमाम, इस जमीन और आसमां को बेकरार समझा था मैं, कि मेरी इस इश्क की एक जस्त ने, एक मेरी छलांग ने, जब मैंने तुझे पहचान लिया तो मेरा किस्सा तमाम कर दिया, कि मैं तो इस टाइम एंड स्पेस को अपने लिए लिमिटलेस समझ गया था। मुझे तो पता लगा कि ये तो बहुत ही लिमिटेड है ये टाइम एंड स्पेस, ये पहला आसमान। और रब ताला तो बता भी रहे हैं कि रब्बुल आलमीन जब अल्लाह ताला कहते हैं तो वो कितने आलम है हमें नहीं पता, हम तो इस एक आलम को नहीं पहचान पाए, इस कायनात को नहीं पहचान पाए। अभी तक साइंसदान इसको नॉन यूनिवर्स कहते हैं, दे डोंट क्लेम इट टू बी दैट के इन्हें एग्जैक्टली पता है कि इस यूनिवर्स की हदूदों को कयूद किया है, इसकी बाउंड्रीज कितनी है, दे डोंट नो अबाउट इट। तो दिस इज समथिंग वेरी फंडामेंटल टू नो के रब ताला के आलम कितने हैं हमें नहीं पता, और वो रब्बुल आलमीन है, वो तमाम जहानों का पालने वाला है। मुझे पता है मैं रिपीटेशन कर रहा हूँ, मुझे पता है कि मैं ये बात रिपीट कर रहा हूँ, बट मैं आई एम अनएबल टू एक्सप्रेस माई इनर सेल्फ ओवर हियर ऑनेस्टली, कि मैं किस तरह से आपके सामने बताऊं कि ये चीज किस तरह आप इसको कितने लिमिटलेस फील करते हैं अपने आप को, अपनी इस छोटी सी जो 1.5-2 पाओ का आपका दिमाग है उसकी लिमिट्स आपके सामने आती हैं, कि मैं कैसे उसके रब ताला की सदाई को पहचानूंगा। तो ये है रब हमारा, जिसने ये सामान परवरिश जो है वो पूरी की पूरा इस काम में लगा दी है, और पूरी की पूरी अल्लाह ताला ने सिर्फ यहीं पर ही नहीं बल्कि आगे ये तो हो गया जी ठीक है, और सिर्फ यही बात नहीं बल्कि बल्कि इससे आगे भी अगर आप बढ़े ना, तो रब ताला ने सिर्फ यहीं तक ही नहीं, अब ताला तो आगे कहते हैं सखर लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज, अल्लाह कहते हैं अल्लाह ने मुसख़्ख़र कर दिया आसमानों और जमीन में जो कुछ भी है तुम्हारे लिए, इन्ना फी ज़ालिका लआयतिल लिक़ौमिन यतफक्करून, तो बिला शुबा शुबा उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करने वाले हैं। अब ये बहुत बड़ी बात है, मेरे पास लिखी भी नहीं है सामने इस वक्त ये, लेकिन ये आपको बार बार कुरान में इस तरफ इशारा मिलता है, वसखर लकुम शम्सा वल कमर भी आता है, वसखर लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज भी आता है, लेकिन असलन बात यह है कि रब ताला की रबूबियत की ये इंतहा है कि उसने आसमानों और जमीन में जो कुछ भी है वो मुसख्खर कर दिया है, किस लिए, मेरे और आपके लिए, सखर लकुम तुम्हारे लिए, ये मेरे और आपके लिए, रब ताला मुझे और आपको मुखातब करते हुए ये बात कह रहे हैं कि मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारी सर्विस में लगा दी है हर वो चीज जो आसमानों में जमीन में, ये जो सूरज भी नजर आता है ना ये भी मेरी और आपकी सर्विस में लगा हुआ है, ये जो चांद नजर आता है ना ये भी मेरी और आपकी सर्विस में लगा हुआ है। तो रब ताला की रबूबियत तो ये है कि वो उसने तो हर चीज को, उसके हर कायनात के हर वजूद को जो है रब ताला ने एक पर्पस के साथ बनाया, और उसके पर्पसफुलनेस रब ताला ने क्रिएट की। और यही बात ही नहीं बल्कि एक तो ये वो चीज है जो हमें जाहिर में नजर आती है, रब ताला की जो रबूबियत है वो तो सिर्फ जाहिर में थोड़ी, उसका तो आप जब लेयर्स पील ऑफ करना शुरू करेंगे
तो आपको तो एक और बहुत बड़ा अंदाजा होगा कि ये रब ताला की रबूबियत तो एक मानवी भी है कि जिसको मैं पहचान ही नहीं सकता। पहली बात तो ये समझें कि रब ताला ने हर चीज बनाई एक ठीक ठीक, जिस तरह पीस ऑफ पजल होता है, हर चीज उसके अंदर आके बैठती है। और हर चीज मिसाल के तौर पर ये कायनात है और इसके साथ ये आसमान है, जमीन, दे आर जस्ट लाइक अ पीस ऑफ पजल, एवरीथिंग इज इन एग्जैक्ट प्लेस ऑफ इटसेल्फ। ये इस जगह से ना 1 सेंटीमीटर इधर ना इधर हो सकती है, ठीक है, बल्कि सेंटीमीटर भी शायद मैं ज्यादा ही बात कर गया हूँ, मिलीमीटर कर रही है, जो भी नैनोमीटर, जो भी, व्हाट एवर यू वांट टू से, लेकिन ये उधर से हिल नहीं सकती अपने प्लेस से। तो ये रब ताला की जो रबूबियत है, इसका जो दायरा है, ये इतना वसी है कि इस कदर बड़ी कायनात का पूरा अंदाजा, उसकी पूरी की पूरी तकदीर, जिस तरह अल्लाह ताला कहते हैं वखला कुल शईन वकद्दरहू तकदीरा, उसने तमाम चीजें पैदा की, फिर हर चीज के लिए खास अंदाजा भी ठहराया। तो अल्लाह ताला ने अपने चारों तरफ हर चीज जो भी बनाई तो उसके लिए आसमान भी वही दिया। अगर रब ताला ने परिंदे बनाए तो उसके लिए हवा भी उड़ने को अल्लाह ताला ने दी। अल्लाह ताला ने अगर हशरातुल अर्ज पैदा किए तो उनके रहने का भी सामान पैदा किया। अगर अल्लाह ताला ने इंसान यहाँ बनाए तो रब ताला ने इंसान के लिए वो माहौल भी बनाया जो उसके लिए साजगार था, जो उसकी सर्वाइवल के लिए जरूरी था। ये सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट नहीं है, हरगिज भी नहीं है, ये डार्विनिज्म की थ्योरी नहीं है, इट्स जस्ट फॉर अ पर्पसफुल क्रिएशन। तो डार्विन आके मार क्यों खाता है, वो आके उधर बैठ जाता है ना पॉइंट ए के ऊपर, पॉइंट ए नहीं मिलता तो एवोल्यूशन पे चला जाता है। यहाँ पर रब ताला कह रहे हैं कि रब ताला ने हर चीज को एज अ पर्पस पैदा किया और एक बाकायदा अंदाजे के मुताबिक पैदा किया, और ना सिर्फ अंदाजे के मुताबिक पैदा किया बल्कि एक रबूबियत का एक और इजहार हुआ कि जब अल्लाह ताला ने उसे बेसिक इंस्टिंक्ट अता फरमाई ताकि वो अपनी हिफाजत खुद कर सके, जहां जहां वो कर सकता है, जहां नहीं वहां रब ताला की जात उसकी हिफाजत करने को मौजूद है। क्यों? दूसरी बात है कि रब ताला ने पूरा का पूरा सिस्टम जो उसके गिरदा गिर्द डिजाइन किया वो ऑटोमेटिकली उसकी हिफाजत कर रहा है। और उसके बाद जो बेसिक इंस्टिंक्ट दी तो वो आप देख लें आपके सामने, बेसिक इंस्टिंक्ट क्या होती है बच्चों में देख लें, कैसे पता है, जानवरों के बच्चे होते हैं वो कैसे, कुछ के खड़े हो जाते हैं फौरन पैदा होते हैं, कुछ के नहीं होते, दो दो साल नहीं होते, ये क्या है, बेसिक इंस्टिंक्ट रब ताला की है, जिसको जिस तरह की रिक्वायरमेंट थी रब ताला ने उसको उसी तरह से क्रिएट किया। और आपको पता होना चाहिए सबसे कमजोर बच्चा इंसान का है, सबसे कमजोर बच्चा इंसान का है, सबसे ज्यादा टाइम लेता है आप उसके लिए, अल्लाह ताला ने पूरी उसकी माँ का पूरा उसका वजूद उसको बख्शा जो उसकी हिफाजत करता है। तो उसके जो रब ताला ने जिसकी जो रिक्वायरमेंट थी उसको फुलफिल किया और उसको वो दिया। और यही बात बल्कि एक और भी समझें तो रबूबियत का यही मंजर वही है जिसने इंसान को सोचने समझने की भी गौर व फिक्र करने की भी सलाहियत दी ताकि अपने अजीम तरीन मकासद को समझे, और ये उसके लिए उसकी जात के लिए बड़ा जरूरी था। अगर वो ये ना समझता तो सोचे इंसान किधर जाता। बल्कि रब ताला जो बार बार इंसान को जो दावत फिकर देते हैं वो किस लिए देते हैं, अल्लाह ताला कहते हैं वफिल अर्दी आयातुल लिल मूकिनीन, और यकीन करने वालों के लिए, रखने वालों के लिए, जमीन में, इस अर्द में यहाँ निशानियां हैं, वफी अनफुसिकुम, और तुम्हारे वजूद में भी, अफला तुबसिरून, तो क्या तुम फिर भी नहीं देखते। बल्कि फिर अल्लाह ताला वो भी कहते हैं इन्नस समा वल बसरा वल फुआदा कुल उलाइका कान अनहु मसूला, यकीनन इंसान का सुनना, देखना, सोचना सब अपनी अपनी जगह जवाबदेही रखते हैं, हर एक से पूछा जाएगा। क्यों? इंसान की समाअत से भी, उसकी बसारत से, उसके फुआद से, उसकी प्रोसेसिंग पावर से, इन सब से सवाल होना है। इसलिए भाई ये जो देखते थे, जो खोल आंख जमीन देख, फलक देख, फिजा देखते थे, इससे क्या हासिल क्या करते थे? क्या तुम्हारी निगाहें इन जाहिर ही में अटक कर रह जाती थी, या इस जाहिर के पीछे इनके पर्दे चाक करते हुए तुम्हारी निगाहें, तुम्हारा शऊर, तुम्हारा वजूद और तुम्हारा तखय्युल इस का पर्दा चाक करते हुए बाहर जाके, इसकी सन्नाई से बाहर जाके इसके क्रिएटर को भी पहचानने की कोशिश करता था और पहचानता था कि अल्लाह ताला, और पुकार उठता था जिस तरह सारे आले इमरान में आता है ना उसकी आखिरी आयत में, रब्बना मा खलकता हाजा बातिला, ए अल्लाह तूने बेकार तो नहीं पैदा किया, इतनी पर्पसफुल क्रिएशन तेरी, इतनी पर्पसफुल क्रिएशन है तेरी, ये बेकार तो नहीं है। जब एक इतनी बड़ी क्रिएशन रब ताला की बेकार नहीं है तो इंसान बेकार कैसे हो सकता है, ये पर्पसलेस कैसे हो सकता है, ये कैसे हो सकता है कि एक इतनी बड़ी कायनात जिसमें अल्लाह ताला ने पूरी सखर अलकुम माफी समावाते व माफी अर्द, अल्लाह ताला ने कह दिया हो, सखर अलकुम शम्स वल कमर कह दिया हो, वहां जाकर इंसान कहे कि हर चीज का एक पर्पस है, हर चीज एक पैदल में है, हर चीज एक बैलेंस में है, हर चीज एक बाकायदा सिस्टम का एक हिस्सा है, लेकिन इंसान उस सिस्टम का हिस्सा नहीं।
ये कैसे मुमकिन है, और वो पर्पजलेस है, ये कैसे मुमकिन है। अब यहाँ पर आके उसकी उसका जो वजूद है वो लाजमन, उसका जो इदराक है, हमने पहला चीज पढ़ी थी ना इदराक उसकी रबूबियत का, ये उसको लेकर आता है, उसको कहता है कि देयर इज समथिंग एल्स, देयर आई हैव गॉट सम मोर थिंग्स टू डू, वो फिर उसके अंदर जगाता है, वो हम आगे इस पे इंशाल्लाह ताला बात करते हैं। तो बहरहाल इससे जो बात इस सारी की सारी इस इस्तदलाल से पहली बात जो सबसे पहली समझ में आती है हमारे सामने वो बड़ी क्लियर है, वो ये कि इस वक्त बल्कि तब भी और अब भी जो कुछ भी अल्लाह ताला की जात के मुतालिक जिस कदर भी तसव्वुरात है ना वो उस अकल की आमेज से खाली। तो ये आज भी है बाय द वे, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आज भी इंसान जो इनकार करता है ना अल्लाह ताला का वो किसी अकली पराये पे नहीं कर रहा होता, वो जिन पैराओं के ऊपर अकल की चीजें मान रहा होता है ना उन पैराओं पर अल्लाह ताला को नहीं मान रहा होता, उन्हीं उन्हीं कसौटियों के ऊपर। और अल्लाह ताला ने दूसरी बात ये कि अल्लाह ताला ने तमाम तर जो दावत दी ना वो इंसान ने अकल और तफक्कुर पे दी, और अल्लाह ताला कैटागोरी के लिए आपको इन्वाइट करते हैं इस कायनात के अंदर झांकने के लिए, बल्कि अल्लाह ताला कहते भी एक जगह के सनूरी ही आयात इना फिल आफाक वफी अनफुसिहिम, के अल्लाह ताला कहते हैं वेरी सून बहुत जल्द हम तुम्हें दिखाएंगे निशानियां अपनी आफाक में आसमानों में भी, और वफी अनफुसिहिम तुम्हारे अंदर भी, हत्ता ये तबैन लहुमुल हक, ताकि तुम्हें पता लग जाएगा, तुम्हारे सामने बैन हो जाएगा, तुम्हारे सामने क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा कि हक क्या है। तो रब ताला ने तो बिल्कुल इस क्लियर इसके ऊपर रखी कि इंसान अपना जो वजूद है उसको अकल के साथ तफक्कुर के साथ तदब्बुर के साथ उस वजूद लेकर चले, और फिर यही बात क्लियर भी हो जाती है। बल्कि मुझे याद आता है मैंने कहीं पढ़ा था फिक्र आइंस्टाइन का, मैं उसको ढूंढूंगा रेफरेंस उसका, आई ट्राई टू फाइंड इट आउट। आइंस्टाइन की एक फिक्रा था मुझे बहुत पुराना याद है, मेरे सामने कोई आर्टिकल उसका था जहां से मैंने ये देखा था, आई ट्राई टू फिगर इट आउट, बट द सेंटेंस वॉज वेरी ब्यूटिफुल। ये कहते हैं कि दिस यूनिवर्स वॉज क्रिएटेड आउटसाइड ऑफ द बाउंड्री ऑफ स्पेस एंड टाइम बाय अ सुप्रीम इंटेलिजेंस टू विच ह्यूमन इंटेलिजेंस इज जस्ट अ मेयर रिफ्लेक्शन। बड़ी खूबसूरत उसकी बात थी कि ये कायनात जो है ये स्पेस एंड टाइम से बाहर से क्रिएट की गई है, और बाय अ सुप्रीम इंटेलिजेंस से क्रिएट की गई है, एक बहुत अजीम हस्ती से क्रिएट की गई है, टू विच ह्यूमन इंटेलिजेंस इज जस्ट अ मेयर रिफ्लेक्शन, जिसके मुकाबले में जो इंसान की अपनी जहानत है ना उसकी हल्की सी झलक ही है बस और कुछ भी। तो बहरहाल इसको मैं देखूंगा इसको इस आर्टिकल को दोबारा, लेकिन ये बात बड़ी खूबसूरत है, बड़ा क्लियरली बताती है आपको अगर आप इसके ऊपर गौर करते हैं, और बल्कि मुझे वो शेर भी याद आया इकबाल का, बड़ा खूबसूरत है वो रस्म, आप लोगों ने सुनी होगी अक्सर, खुदी कसर नेहा ला इलाहा इल्लल्लाह, उसका एक शेर है वो बड़ा ही खूबसूरत शेर है, वो नॉर्मली कम पढ़ा जाता है, बहुत ही कम सुनने में आता है जितने भी ये नज़म पढ़ते हैं लोग इकबाल की, वो है खिलत हुई है जमानो मकां की जुन्नार, खैरत कहते हैं अकल को, खैरत हुई है और जुनारी कहते हैं पुजारी को, कि खैरत हुई है जमानो मकान की जुन्नारी, कि जो हमारी अकल है ये इस टाइम एंड स्पेस में उलझ के रह गई, ये बस इसी की पूजा करने लगी है, इसी की इबादत कर ली है, इसी जाहिर के वजूद के सामने इसने अपना माथा टेक दिया, उसको अपना रब बना लिया, उसको अपना इलाह बना लिया, और इसी की इबादत कर रही है, और यही चीज बुनियादी तौर पर इल्हाद परस्ती की एथिज्म की बुनियाद भी है। तो खैरत हुई है जमानो मकान की जुन्नारी, ना जमा है ना मकान, ला इलाहा इल्लल्लाह, और खूबसूरत अल्फाज है उसके कि ना जमा है ना मकान, टाइम एंड स्पेस तो एग्जिस्ट ही नहीं करता, ला इलाहा है ही कुछ नहीं, देयर इज नथिंग बट इलाह, मगर अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मगर अल्लाह, ना देयर इज नथिंग बट अल्लाह। तो बहुत खूबसूरत बात है उसकी कि ये टाइम एंड स्पेस तो सिर्फ एक एक कैद है जो हमारे लिए है, रब ताला के लिए नहीं है, रब ताला की जात इससे बाहर है और है ही कुछ नहीं मगर रब ताला की जात ही है, उसकी जात के आगे जाते हैं तो सब चीजें जो हैं वो उसकी इंफिनिटी के आगे अप्रोचेस टू जीरो हो जाती हैं। तो ये उसकी जो बुरहान है उसकी रबूबियत की, ये रब ताला की बहुत उसकी खूबसूरत एक पुकार है जो हमें पुकारती है। और भी चीजें तो डिस्कस की जा सकती हैं लेकिन इसी से एक और मैं बड़ी खूबसूरत आपको आगे दलील पे लेके चलता हूँ, रब ताला जब तौहीद पर इस्तदलाल करते हैं ना तो इस रबूबियत के जरिए भी करते हैं, अल्लाह ताला के यहाँ जो मुख्तलिफ लॉजिकल एंगल्स पाए जाते हैं ना उसमें बड़ा खूबसूरत एक लॉजिकल एंगल आपका रबूबियत का भी है, और ये देखिए बड़ी खूबसूरत आयत है जिसमें अल्लाह ताला क्या बड़ी प्यारी बात कर रहे हैं, या यो नास ए लोगो ए नौ इंसानी, ओ पीपल उबुदू रब्बकुम, इबादत करो अपने रब की। अब देखें आप इसको पढ़ते हुए कभी भी नहीं देखेंगे आप, अल्लाह ताला इबादत करने का हुक्म दे रहे हैं किसकी, रब्बुकुम की, रब्बुकुम की इबादत कब करोगे, जब अपने रब को पहचानोगे तो सही,
ये दलील है उसकी तौहीद की कि अल्लाह ताला जो इबादत करने का हुक्म दे रहे हैं वो इसलिए दे रहे हैं कि यार तुम्हारा रब कौन है उसको पहचानो, उसको पहचानोगे तो उसकी इबादत करोगे ना। तो रब कह रहे हैं कि अल्लाह रब कौन है, अल्लज़ी खलक़कुम, वो है जिसने तुम्हें खलक किया, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और उन लोगों को जो तुमसे पहले थे, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। और ये चीजें इतनी लॉजिकली कनेक्टेड है ना, ए लोगो इबादत करो अपने रब की, रब कौन जिसने तुम्हें तखलीक किया, और उन लोगों को जो तुमसे पहले थे उसका पर्पस क्या था, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो, तकवा इख्तियार करो तो क्या होगा, रिवर्स साइकिल शुरू हो जाएगा और रब ताला का ये जो पर्पसफुलनेस है वो पूरी की पूरी हो जाएगी। इतनी खूबसूरत ये दलील है रब ताला की तौहीद के ऊपर ये आयत। और ये एक मुकाम नहीं है, ये एक मुकाम नहीं है, बहुत बारहा हर जगह पर आपको इस पर्पसफुलनेस के ऊपर आपको इस्तदलाल मिलेगा, और ये तौहीद के ऊपर भी मिलेगा, ये आखिरत के ऊपर भी मिलेगा। बल्कि एक और अल्लाह ताला मुकाम है, वहां पर अल्लाह ताला फरमाते हैं, तो हामीम है ये तंजील किताब मिन अल्लाह अजीज हकीम, ये अल्लाह की तरफ से किताब हिदायत नाजिल की जाती है जो अजीज है और हकीम है। इन्ना फिस समावाति वल अर्दि लआयातिल लिल मुमिनीन, कि बेअल्लाह शुभ, ईमान रखने वालों के लिए आसमान और जमीन में बेशुमार निशानियां हैं। इन्ना फिस समावाति वल अर्दि लआयातिल लिल मुमिनीन, वफी खल्किकुम वमा यबुस्सु मिन दाबतिन आयातुल लिकौमी यूकिनून, और नीज तुम्हारी पैदाइश में भी और उन चार पायों में भी जिन्हें उसने जमीन में फैला रखा है, यकीन करने वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं। और फिर आगे अल्लाह कहते हैं, वख्तिलाफ लैली वन नहार, और ये दिन और रात के आने में भी, वमा अंजल अल्लाहु मिन अस्समाई मिन रिस्क, और इसी तरह सरमाया रिस्क में भी जिसे वो आसमान से नाजिल करता है, वअहया बिहिल अर्द बादा मौतिहा, और जिसके जरिए वो जिंदगी बख्शता है इस जमीन को उसके मौत के बाद, व तसरीफ रियाह, और इस हवाओं के रदो बदल में भी, आयातुल लिकौमी याकिलून, निशानियां हैं अकल वालों के लिए। जरा नोट कीजिएगा, तीन लफ्ज आए, मोमिन यकीन रखने वाले, यूकिनून यकीन सॉरी मोमिन और ईमान रखने वाले, यूकिनून यकीन रखने वाले, याकिलून अकल रखने वाले, ये तीनों एक ही हैं। मोमिन होगा तो वो यकीन रखने वाला होगा, यकीन रखने वाला तो वो अकल इस्तेमाल करने वाला होगा। दिल का आयातुल्लाह, ये अल्लाह की आयात है, नतलू अलैक हक, जो फिल हकीकत हम तुम्हें सुना रहे हैं हक के साथ, फबी अय्यि हदीसिन, और इसके बाद कौन सी बात है, बाद अल्लाह, अल्लाह के बाद, व आयात आती ही यूमिनून, और आयतें अल्लाह की जिसके लिए यकीन करेंगे। अल्लाह ताला ये सारी बातें करके अपनी इस रबूबियत की, जो रब ताला ने पूरा का पूरा सिस्टम, इस पूरा का पूरा रब ताला ने इको साइकिल बनाया हुआ है, उसकी यकीन दिलानिया उसकी मेंशन करने के बाद अल्लाह ताला इसकी दलील ये कायम कर रहे हैं कि अब इसके बाद कौन सी और दलील है जिसके बाद तुम ईमान लाओगे, कौन सी तुम्हें आयतें मिलेंगी। और तो रब ताला बहुत खूबसूरत तरीके से लाते हैं। फिर इसी तरह एक और जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन अल्लाह खालिकुल हब्बि व नवा, अल्लाह ताला ही दाने और गुठली को अलग करता है, फाड़ता है, युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित, जिंदा को मुर्दा से निकालता है, व मुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और मुर्दा को जिंदा से निकालता है, ज़ालिकुमुल्लाहु फअन्ना तुफकून, ये अल्लाह है तुम्हारा, किधर बह के जा रहे हो, फालिकुल इस्बाह, वही जो है वो इस फालिकुल इस्बाह के सुबह का पर्दा चाक करने वाला है, व जाला लैला सकना, और रात को सुकून बनाने वाला है, व शमसा वल कमर हुस्बाना, और उसी ने और सूरज और चांद की जो है ना उसका हिसाब के साथ उसने तैरने पे लगाया हुआ है, जाली का तकदीरुल अजीजुल अलीम, ये एक अजीज एक अलीम एक जानने वाले एक जबरदस्त का अंदाज है, उसकी तकदीर है, वहुवल्लज़ी जअला लकुम अन्नुजूम, और वही है जिसने तुम्हारे लिए पैदा किए ये जअला लकुम अन्नुजूम, बनाए सितारे, लितहतदू बिहा, ताकि तुम इसके जरिए रास्ते ढूंढो, फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, खुश्की की भी और समंदर की भी अंधेरों में, कद फद्दलना फद्दलनल आयात लिकौम यालमून, बेहला शुबा इन लोगों के लिए जो जानने वाले हैं हमने दलीलें खोल खोल कर बयान कर दी। अब ये रब ताला की फिर अगेन रबूबियत, उसका सिफत अदल जिसका जहूर हो रहा है, तो अल्लाह ताला उसी की बात करते हुए बात कर रहे हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने आखिर पर भी इसकी दलाइल दी है, जिसको फिलहाल हम उसको नहीं देख रहे, लेकिन मैं सिर्फ कुछ मकाम आखिर में आपके सामने रखूंगा क्योंकि हमें बाइंड अप भी करना है। अल्लाह ताला ये जो बार बार जहां जहां अल्लाह ताला रबूबियत का जिक्र है ना और इबादत का, तो अल्लाह ताला आपके सामने बहैसियत रब अपने आप को पेश करते हैं फिर उस इबादत की तरफ इन्विटेशन के लिए। मैं कुछ मुकामात आपके जिक्र करता हूँ सामने क्विकली। अल्लाह ताला कहते हैं, या अय्युहन्नास,
ए लोगो उबदू रब्बकुम, हमने पीछे पढ़ी सूरह बकरा की आयत है ये, इबादत करो अब तुम्हारे रब की। फिर आता आगे उबदुल्लाह रब्बी व रब्बकुम, इबादत करो अल्लाह की जो मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है। फिर अल्लाह आगे आता है इन अल्लाह रब्बी, बेशक अल्लाह मेरा रब है, व रब्बुकुम और तुम्हारा रब है, फअबुदू तो इबादत करो उसकी, ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ ये तुम्हारा रब है, فَعْبُدُوا उसकी इबादत करो, इन हाजी उम्मतुकुम उम्मतं वाहिदा बेशक ये तुम्हारी उम्मत उम्मत वाहिदा है, वा अना रब्बुकुम और मैं तुम्हारा रब हूँ, فَعْبُدُونَ तो मेरी इबादत करो, कुल अतुहाजूनना फिल्लाह तो कह दो क्या तुम अल्लाह के बारे में झगड़ते हो, वह हुआ रब्बुना व रब्बुकुम जो हमारा भी रब है तुम्हारा भी रब है। तो ये कुछ दलायल अल्लाह ताला के तौहीद के ऊपर थे इसी रबूबियत से, कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये रबूबियत ये मेरा रब होना क्या तुम्हारे लिए इस दलील के लिए काफी नहीं है, किफायत नहीं करता कि तुम मेरी इबादत करो। तो ये अल्लाह ताला के यहाँ कुछ दलायल पाए जाते हैं बड़ा कैटागोरिकली, जो इंसान जब गौर व फिक्र करता है ना कुरान को, जब हम पढ़ते हैं हम तो ऐसे सतही तौर पर देख के गुजर जाते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के यहाँ एक एक उसका लफ्ज कैलकुलेटेड है और दलील है रब ताला की जात के ऊपर, और कोई एक उसका सफा, कोई एक पेज, कोई एक लफ्ज, कोई एक आयत खाली नहीं जो रब ताला की जात के ऊपर दलील ना हो, बशर्ते कि हम उसको समझें। तो ये जो रब ताला की रबूबियत है ये एक एक फंडामेंटली एक बहुत खूबसूरत एक हकीकत है हमारी जिंदगियों की, और अल्लाह ताला से बस दुआ ये है कि अल्लाह ताला हमें इसको पहचानने की तौफीक अता फरमाए और हमें सही मानों में इसका इदराक अता फरमाए, ताकि हम इससे मजीद सीख सके और इससे मजीद आगे बढ़ सके। अब्दुल्ला भाई इसको यहाँ वाइंड अप करना है हमें, या हम आगे, हमारे पास है टाइम, हम आगे चलें? मेरे भाई इट्स ऑलरेडी 9:10:26। अगर कोई शॉर्ट्स है ठीक तो है 4 मिनट ठीक में तो खत्म करते हैं, अदरवाइज फिर वाइंड अप है, कर बस लेंगे। ठीक है, लो नहीं, हमें फिर आगे रहमान और रहीम हमें उसको भी शुक्र शुरू करना है आगे, लेकिन आगे हम इतनी डिटेल में नहीं जाएंगे, मेजर डिटेल्स तकरीबन हमने कवर कर ली हैं इसकी, जिसमें सबसे खूबसूरत बात तो जो मैंने बताया भी कि अल्लाह ताला की रब होने की हैसियत से पहचान है, जो सबसे पहली चीज अल्लाह ताला अपना तारुफ करवाते हैं बहैसियत अल्लाह, और उस पे रब होना, फिर रब्बुल आलमीन का तो मैंने बता दिया कि हमारे सामने उसका कोई पैराया नहीं, हमारे सामने कोई पैरामीटर नहीं, हमारी इस छोटी सी अकल के अंदर हम इसको बसा सकें। लेकिन बस एक आखिरी बात मैं आपको बताना ये चाहूंगा कि उसके अंदर समझिए आप इसको, बहुत कैटेगोरिकली समझिए, अल्लाह ताला ने इतना बड़ा सिस्टम, इतना बड़ा इकोसिस्टम अल्लाह ताला ने क्रिएट किया ना मेरे और आपके लिए, और अल्लाह ताला के जो आलम है, अल्लाह ताला की जो तख्लीक है, जो सन्नाई है, और हर चीज इसमें एक बैलेंस में, एक अदल में है, हर चीज इस एक प्रॉपर प्रोसेस ओरिएंटेड है और एक प्रॉपर अंदाजे के मुताबिक, प्रॉपर कैलकुलेशन के मुताबिक, मैयर के मुताबिक क्रिएट की गई है, और एक दूसरे को कंपनसेट कर रही है, एवरीथिंग इज बीइंग कंपनसेटिंग ईच एंड एवरीथिंग, और हम उस दायरे के अंदर फिजिकली भी कैद हैं रब ताला की इस तखलीक के अंदर, बायोलॉजिकली भी कैद हैं ना, बायोलॉजिकली हम इस पूरे के पूरे अपने इनर सेल्फ को डिस्टर्ब कर सकते हैं ना, हम फिजिकली मेजोरिटी ऑफ द थिंग्स को डिस्टर्ब कर सकते हैं, हमारे पास रहता है कि ना छोटा सा एक अपनी अकल का धारा रह जाता है जहां जाके इंसान अपनी मनमानी करने की कोशिश करता है। मैं आपके सामने बस एक लॉजिकल अपील, बल्कि दो लॉजिकल अपील्स रखूंगा। पहली लॉजिकल अपील आपके सामने सिंपल सी बात यह है कि आप सिंपल अपने आप को समझाएं, एक अपने आप को कन्विंस करें कि यार जहां मैं इतनी सारी चीजों में पाबंद हूँ रब ताला का, बायोलॉजिकली भी और फिजिकली भी, तो सिर्फ एक मेरी इस अकल का धारा है, मैं उसको भी अगर सबमिसिव हो जाऊं और अल्लाह के आगे झुका दूं अपनी उस दो छटां की अकल को, और मैं उसको उस और ये नहीं झुकाने से मुराद मेरी ये नहीं कि मैं उसको सब्सिडाइज कर दूं, रब तआला तो इनवाइट कर रहे हैं मुझे, सोचो मैं उस सोच के एंगल को करेक्ट करता हुआ अपने जो मुझे हदायत वजदानी है, जो मेरा इनर सेल्फ है, जो मेरे अकायद ने मुझे उस आउटर सेल्फ के साथ कनेक्ट किया है, उस आउटर सेल्फ को रब तआला के साथ कनेक्ट कर दूं शौरी तौर पर, और मैं उसकी जात को पहचान लूं शौरी तौर पे अपनी अकल को इस्तेमाल करते हुए, रादर देन की किल करते हुए, और मैं कनेक्ट हो जाऊं और इस पीस ऑफ पजल के अंदर अपना मुकाम ढूंढते हुए राइट फिट इन प्लेस के ऊपर राइट फिट इन हो जाऊं, ताकि इस पूरी यूनिवर्स का मकसद तखलीक जो रब ताला का है वो तो मेरे होने या ना होने से फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इससे मेरी जात को ये फर्क पड़ता है कि कम से कम मेरा अपना पर्पस फुलनेस होना साबित हो जाता है, और मैं रब ताला के आगे, जब आगे हम जाके जिक्र करेंगे मालिक यौमिद्दीन का, जब मैं खड़ा होऊंगा उसके आगे, जो वो बदले के दिन होगा और मुझे वन टू वन उसके आगे खड़े होना है, जब अल्लाह ताला कहते भी हैं फर्दा फर्दन फर्दा के अल्लाह ताला फर्दा, क्यामत के दिन हर बंदा फर्द फर्द करके अकेला
जो मैंने आगे रब के आगे खड़े होना, तो उस वक्त मैं अपने आप जब खड़ा हूं तो मुझे इस बात का इदराक हो कि मैंने अपनी अकल को शौरी तौर पर अल्लाह ताला के विल के ताबे कर दिया था और उसको शौरी तौर पर उस अकल को इस्तेमाल किया था रब ताला की जात को पहचानने में और उन एक्शंस को पहचानने में जो मुझसे रब ताला की जात एक्सपेक्ट करती है कि मैं वो करके आऊं। क्योंकि मेरे करने या ना करने से फर्क तो नहीं पड़ता, फर्क सिर्फ एक जात को पड़ता है, वो मेरी जात, मेरी अपनी है। तो बस इसी पे इक्तफा करते हैं जी। बात थोड़ी सी आज की, मेरा ख्याल है थोड़ी सी गंभीर थी, मुश्किल थी, लेकिन आई जस्ट ट्राई टू सिंप्लीफाई इट एज मच एज आई कैन। और मेरे लिए खुद भी बहुत सारी चीजें ये रब ताला के तारुफ के हवाले से बाज़ुकात नई चीजें क्या कहते हैं उसको, खुलती हैं दिलो दिमाग के पैराए में। और अल्लाह ताला से बस ये दुआ है कि जो भी बात हक हो सच हो, अल्लाह ताला उसके ऊपर हम सबको जज्बा अता फरमाए। अगर कोई बात गलत निकली हो मेरे मुंह से, अल्लाह ताला आपके जहनों से माफ फरमाए, अल्लाह ताला मुझे भी माफ फरमाए। और अगर जो भी हक है वो रब ताला की तरफ से, वमा तौफीक इल्ला बिल्ला, और अगर कोई गलती है तो वो सरासर मेरी तरफ से। बस अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपनी जात को सही मानों में पहचानने की तौफीक अता फरमा दे और हम उसके रब होने का वैसे ही इकरार करें जैसा कि वो रब है। तो इसी से इक्तफा करते हैं जी। जी फोरम इज ओपन। जी अब्दुल्ला भाई जजाक अल्लाह खैर आमिर भाई। एंड सुफान इफ एनीवन हैज अ क्वेश्चन प्लीज अनम्यूट योर माइक। हुमायरा आपने हैंड रेज किया था दरमियान में। क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं, अपनी बहुत सारे हैं इनके लेकिन स्लाइड्स, इनकी स्लाइड्स शेयर नहीं हो रही थी जिसके ऊपर आप बात कर रहे थे ना, ये लास्ट वाली स्लाइड वो शेयर नहीं हो रही थी उसके नहीं, लिए ही। सारी आयात लिखी नहीं हुई थी मेरे पास ना। मैं सारी आयात को लाना, बाज करना, स्लाइड बनाना मेरे लिए मसला बन जाता है। और आज मेरे पास टाइम बहुत ही थोड़ा था, मेरे पास बस यही तकरीबन हार्डली 1 घंटा ही मैं बैठ सका। हालांकि आज छुट्टी भी थी, कुछ सुस्ती थी, और तो मैं किसी को कुछ नहीं कहूंगा, कुछ गेस्ट वगैरह आ गए तो वो मैं स्लाइड्स पे, इरादा तो था मैं सारी आयात ले आऊंगा, बट लेकिन इस पे आपको थोड़ा सा मुझे सपोर्ट करना पड़ेगा। सारी आयात लाना टाइम लगता है, ढूंढ के रेफरेंसेस को लेकर आना, फिर लिखना, लिखना तो नहीं पड़ती, कॉपी करनी होती है, बट इट्स बेट टाइम टेकिंग। बार मैं कोशिश करूंगा कि हम जितनी मैक्सिमम हो सके, लेकिन कुछ आयात मैंने डालनी थी और कुछ नहीं डालनी। आपकी इसमें मैं मदद कर नहीं सकती हूँ, आप मुझे आयात भेज दिया करें, मैं नहीं इंशाल्लाह आपको आवाज आ रही भेज है दिया करूंगी। जी, ठीक है, लेकिन उसके लिए बहुत जरूरी है हेलो कि मैंने आवाज आ रही खुद है एक दो मेरी? दिन पहले तैयारी की है। जी भैया आ रही है, आपकी आवाज आ रही है। नहीं तो सवाल लेने थे ना, आप लोगों ने डिस्कशन शुरू कर दी। अच्छा खैर, मेरा सवाल ये था कि आपने एक बात बोली थी मोमिन और यकीन करने वाले का आपने अलग अलग बताया था, वो चीज़ जो है ना मुझे जी समझ जी नहीं आई। जी अल्लाह तआला ना दो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, मोमिन तो है ईमान लाने वाला ना, ठीक है, जो ईमान ले आया, और अल्लाह तआला उसके बाद उसी के यकीन के कन्विक्शन। ईमान तो मैं भी लाया हूँ, आप भी लाए, क्या कन्विक्शन है हमारे अंदर? जी भाई यानी खामोश हो इंटेंसिटी गया। की बात कर रहे हैं आप? देखिए हाँ, अभी सूरह बकरा का पहला रकू आएगा ना, तो ये मजीद खुल के सामने आएंगी ना, जब अल्लाह ताला कहते हैं जालिकुल किताब ला रैब फीह हुदल लिलमुत्तकीन अल्लज़ीना यूमिनून बिलगैब यूकीमून अस्सलाता वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। और आगे जाके आता है वो बिलआखिरति हुम यूकीनून, और आखिरत के ऊपर तो वो यकीन रखने वाले होते हैं, गैब पर ईमान लाते हैं और आखिरत पर यकीन रखते हैं। ये उसकी कह लें कि जो यकीन है ना वो कन्विक्शन से है, उसकी स्ट्रॉन्गर फॉर्म है। यानी आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि एक आदमी अकेला अगर है कमरे के अंदर और वो ये हाँ यकीन है उसको कि अल्लाह देख रहा है, तो यहाँ पे वो जी, यकीन आएगा। अगर वो रुक जाता है किसी चीज से तो उसको यकीन है कि अल्लाह देख रहा सही, है। बाकी मेरी सफर मेरा रखते सिंपल हैं सा सूरह क्वेश्चन है बकरा था मेरा, इंशाल्लाह। जी जी मेरा भाई, इंशाल्लाह इसको फर्दर भी वहां पर खोलेंगे। मेरा बस सिंपल सा सवाल है आपसे कि अगर हमें यकीन हो ना अल्लाह हमें देख रहा है, तो यकीन माने खुदा की कसम खा के मैं कह सकता हूं मैं और आप वो जिंदगी ना गुजारें जो गुजार रहे। गौर कीजिएगा इस बात पर। जी सफान भाई नेक्स्ट, अब्दुल्ला भाई सफान भी, अगर चैट में कोई क्वेश्चंस हैं तो आप प्लीज। यार चैट में क्वेश्चंस तो हैं लेकिन
खवातीन अगर लिख के करें तो फिर तो ठीक है, लेकिन लड़के भी अगर लिख के क्वेश्चंस कर रहे हैं तो सलाम ऐसी। वालेकुम। वालेकुम वालेकुम सलाम। सलाम। अच्छा सर, मेरा एक क्वेश्चन है। कुरान में एक दो वर्ड रिपीट हुए हैं, मशरिकैन और मगरिबैन। तो जी वैसे आप लोकल लैंग्वेज में तो हम लोग मशरिक मगरिब एक ही लेते हैं, तो इसके पीछे मतलब जी जी क्या लॉजिक है? कितनी सिमते हैं भैया, सिमते तो कितनी चार सिमते हैं, हैं आप? मतलब तो नॉर्थ, मशरिक साउथ कैन और भी कहते हैं दो, ईस्ट। मशरिक और मगरिबैन कहते हैं दो, मगरिब तो चार हो गई। अच्छा, सही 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 सही, सही। ठीक है, चलें बाहर। ठीक हम हो। कोशिश करें कि हम इससे आज से रिलेटिव थोड़ा फातिहा से रिलेटेड ही क्वेश्चन रखें, अगर कोई देखें इसको प्रैक्टिकल चीजों को लेकर आए। वह आपका जी सवाल है कि आपने बताया था कि हिदायत वजदानी, तो उसको थोड़ा एक्सप्लेन कर दें। हदायत बुजदानी आपकी बेसिक इंस्टिंक्ट है ना। हदायत बेसिकली ना, चार पैरा, जब हदायत पढ़ेंगे आगे, हदायत के चार पैरामीटर्स हैं। हदायत बुजदानी है, हदायत हिस्सी है, हदायत अकली है, और हदायत वही है। ये चार है, चार चीजों में डिवाइड करते हैं अल्लाह ताला ने, चार चीजों से इंसान को दी है। जो बुजदानी है, जो बेसिक इंस्टिंक्ट्स अल्लाह ने आपके अंदर रखी है, मिसाल के तौर पर आप पानी, आप गर्म चीज है, आप उसके पास जाते हैं, आपका बिफोर यू थिंक आपका एक्शन होता है। बच्चा जो है, बच्चे को नहीं पता होता जब दूध पीना, उसको वो कैसे पता है कि उसने दूध पीना है माँ का? वो राइट अवे शुरू हो जाता है, आउट ऑफ नो वेयर। ये उसकी वजदानी हिदायत है। इसी तरह जो जानवरों की मैंने बात की थी, मिसाल दी थी, जो जानवर के बच्चे पैदा होते खड़े हो जाते हैं, उसकी वजदानी है। ये चीजें अल्लाह ताला ने उसके अंदर इनकलकेट की हुई है कि दीज आर दोज थिंग्स विच हैव बिन देयर, विच हैज बिन देयर। वो उसको उसकी पैदाइश से ही उसकी फाल हो जाती है, और उसको उसकी बेसिक इंस्टिंक्ट उसकी उसके सर्वाइवल मोड के ऊपर काम करना शुरू कर देती है। तो ये वो अल्लाह ताला की तरफ से हदायत वजदानी। सही। अच्छा, और एजाज एक और बाकी स... सवाल है। हाँ ये मुझे पता है, इबादत जो है हम तो उसको लेमेन के उसमें ये लेते हैं कि सिर्फ नमाज रोजा है, और ये जो ट्रांसलेशन है ना, ले वो लिखा हुआ है सर्व योर लॉर्ड, जी, ये इसको ऐसे ही थोड़ा बिल्कुल डिफाइन सही करना। डिफाइन इसको करेंगे ना अगली दफा प्यारे भाई। इबादत पे तो पहुंचे ही नहीं अभी तक, तो रब पे फंसे हुए हैं। अभी तो रहमान रहता है, रहीम रहता है, मालिक यौमी दीन रहता है, या का नाबुदू फिर जाके आएगा। अल्लाह करे आ जाए अगली दफा, मैं तो इसी पे डर पे लगा हूँ। चलें दोबारा सवाल लेकिन रखें मुझे। घबराइएगा मत, ये हम सूरह फातिहा को ही हम डिटेल में देख रहे हैं, फॉर अ रीजन, फॉर अ रीजन। सूरह फातिहा अगर हमें समझ में आ जाए तो हमारा अल्टीमेट कनेक्शन रब ताला के साथ स्टेब्लिश करती है। हर सूरह में जब आप आगे अल्लाह के आगे खड़े होंगे ना, आज से सूरह फातिहा पढ़ेंगे, जब रब का लफ्ज आएगा ना, तो आपके सामने अल्लाह का तारुफ आएगा। मेरी पूरी कोशिश ये है कि मैं आपके सामने एक अल्लाह ताला का वो इंट्रोडक्शन ले आऊं, अपने लिए भी, अपने सामने भी, आप लोगों के सामने भी, अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह ताला की हिदायत से, और मुमकिन ही नहीं इसके बगैर। वो सिर्फ ये कि जब आप अल्लाह के आगे खड़े हों तो हमें पता तो हम किस रब के आगे खड़े हैं, वो रब करता क्या हमारे लिए। हम रब रब लगे रहते हैं, रब्बाना रब्बाना पढ़ते रहते हैं दुआएं, लेकिन उससे तारुफ तो हो, हम उसकी रबूबियत को जाने तो सही, हम पहचाने तो सही, और रब कौन है, उसने क्या किया मेरे लिए, वो क्या कुछ किया उसने मेरे लिए, और मैंने क्या किया उसके लिए, ये इबादत। ये मत, ठीक है, समझे मेरी बात मुख्तसरन? जो जी रब ने सर, मेरे लिए किया वो रब की रबूबियत है, और जो मैंने करना है वो इबादत है। लिंक आप खुद बना लें, रेशो प्रोपोर्शन क्या है। जजाकअल्लाह शबनम, आपका हैंड रेज है। शबनम आपका हैंड रेज है, अनम्यूट करें माइक। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी आवाज आ रही है? वालेकुम अस्सलाम। जी जी हाँ, एक्चुअली मैं ही हूँ शबनम। तो वहाँ से मुझे बहुत आज डिस्टर्ब हो रहा था, मैं मोबाइल से कर रही हूँ। मेरा सिंपल सा क्वेश्चन बस जानना था कि ये जो हमने जो बात की चांद सूरज हर चीज़ की, तो दुनिया में हर जो चीज़ है वो दुनिया के लिए, इंसान के लिए कहीं ना कहीं किसी रीजन से है, राइट? और लेकिन ये जो चांद सितारों का, चांद सूरज सितारों का तो समझ आता है, पर ये जो इतने सारे यूनिवर्स में इतने सारे जो स्टार्स हैं, प्लैनेट्स हैं, और इतने सारे आसमान हैं, इन सब का क्या रीजन है बनाने का?
अल्लाह ताला का इन सबको क्रिएट करने का के पीछे क्या रीजन है? देखिए, एक तो बात एक अल्लाह तो ताला बात ने अल्लाह कभी कही, एक जय्यन्नस समा का लफ्ज आता है, इतना करके मैं गलत ही कह रहा था। आसमान दुनिया जो है उसकी जीनत बनाया एक सेकंड। और दूसरी बात ये कि हमें तो नहीं पता, मुझे और आपको तो नहीं पता कि अल्लाह ताला के जो हमने आलम जो जिक्र किया, रब की और आलम कितने हैं, क्या मालूम वहां पर भी कोई बस्ती हो। ये बात दूसरी मैंने ये भी की थी ना उसी के साथ कि जब हम अल्लाह ताला के आलम रब्बुल आलमीन की बात हम करते हैं, रब के आलमों की बात करते हैं, तो हम तो वहां तक पहुंचे ही नहीं, हमें तो अंदाजा ही नहीं है। तो हमारी अकल की एक लिमिट है, हम उस तक ही सोच पाएंगे, उसके ऊपर तो नहीं। तो हमें चारों नाचार अपनी लाचारियत का और अपनी लिमिट अपने लिमिटेड होने का इदराक करना पड़ेगा, और उसमें आके हम कहीं ना कहीं तो हमें जारी बात है कि नहीं मिलेंगे आंसर फॉर श्योर। जी। एक क्वेश्चन है मेरा, फहीम, टॉपिक से रिलेटेड है। जी, टॉपिक से रिलेटेड है। जी, अब जैसे हम स्टार्ट करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह है, यानी कि जो मीनिंग हम लेते हैं कि तमाम तर तारीफें अल्लाह के लिए है, तो यानी ये अल्लाह बंदे से मुखातिब होकर कह रहा है, या फिर यानी कि अल्लाह को कैसे क्यों जरूरत पड़ी, यानी कि अल्लाह खुद अपनी मतलब एक तारीफ कर रहा है। अल्लाह अपनी तारीफ सुनिए, अल्हम्दुलिल्लाह तो आप तारीफ, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। ठीक है, ये बात जिस तरह हम पे बात लास्ट टाइम जरा डिटेल में हुई थी, उसमें मैं थोड़ा सा मुख्तसर आपको फिर भी दोबारा भी जिक्र कर देता हूँ कि हम जो है वो हमदा यहमिदु जो मादा है इसका, इसका मायनी होता है कि दो मायनों में आता है ये, कि एक तो सना तारीफ और दूसरा शुक्र। ठीक है, और दो बातें दोनों का वजूद अल्लाह ताला की जात के ऊपर मुकम्मल बैठता है। इसलिए एक बात तो ये कि जहां तक तारीफ की बात है तो तारीफ तो उस सनाई की, उस क्रिएशन की नहीं होती, उस क्रिएटर की होती है जिसने ये बनाया होता है। तो पहली बात तो ये कि हम ये जाहिर के पर्दे चाक करते हुए और बियॉन्ड द विजन देखते हुए उस जात को पहचान लिया, तो हमारे सामने इसके अलावा और कोई हल नहीं रहता कि हम उसकी तारीफ करने पर मजबूर हो जाएं, जिसका मैंने एक लफ्ज भी इस्तेमाल किया था जो मौलाना ने इस्तेमाल किया था कि जहां हुस्न हो तो फिर वहां पर तारीफ क्यों ना हो। तो तारीफ का तो ये पैराया उसका। जहां तक बात है शुक्र की, तो शुक्र इसलिए कि जिसने इन सब चीजों को बनाया मेरे लिए और आपके लिए, तो शुक्र तो जज्बा तो लाजमी फूटता है। यहाँ तो हमें कोई रास्ते से कोई चीज उठा कर दे दे मेरी, तो हमारे वजूद से उसके लिए शुक्र का जज्बा फूटता। तो वो जिस रब्बे कायनात ने इस पूरी की पूरी सन्नाई को मेरे और आपकी खिदमत में लगा रखा है, तो उसमें तो फिर वो अल्टीमेट शुक्र का जज्बा है। ठीक है, तो ये दो बातें होगी। तीसरी बात कि ये क्यों है, ये रब ताला ने कलिमात हैं जो मुझे सिखाए हैं, जिनके जरिए से मैं अल्लाह ताला से कनेक्ट कर रहा हूँ अपने आप। ठीक है, इसकी दलील जरा। क्या है, इसकी दलील ऐसे कि जो बिस्मिल्लाह है, जिस तरह हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं ना इस आयत के शुरू में, सूरह फातिहा के शुरू में, तो उसके शुरू में एक लफ्ज है जो महजूफ ख्याल किया जाता है। महजूफ कहते हैं साइलेंट को, जो सारे जो के तरकीब के उसातिज़ा हैं जो पढ़ाते हैं ग्रामर, जो तरकीब उसमें यानी कि जो रब बताते हैं आयात का तर्जुमा करते हैं, वो कहते हैं इसमें एक लफ्ज है इब्तदा, इब्तदाई, मेरी इब्तदा, मेरी बिगनिंग, ये महजूफ है। तो बिस्मिल्लाह अगर आप देखें वैसे भी ग्रामेटिकली कहीं से भी पूरा नहीं बैठता, तो शुरू ही हो रहा है जार मजरूर से, तो उसका उससे पहले इब्तदाई एक लफ्ज है, मेरी इब्तदा है अल्लाह के नाम। जब भी आप देखेंगे ना तर्जुमा क्या होता है, शुरू अल्लाह के नाम के साथ, शुरू का तो लफ्ज ही नहीं है बिस्मिल्लाह में, तो वो जो शुरू है वो इब्तदाई है, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, तो ये इब्तदाई जो है ये महजूफ है उसमें। तो ये अल्लाह ताला ने कलमा सिखाया मुझे और आपको कि मेरा, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है, रहमान है, रहीम है, मालिक यौमिद्दीन है, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। ये अल्लाह ने मुझे और आपको वो अल्फाज सिखाए हैं जिनसे हम कनेक्ट हो रहे हैं रब ताला के साथ। ठीक है, जजाकल्ला सही हो और गया। फिर दूसरी बात है, इसमें ये भी समझ लें कि सूरह फातिहा का असलूब है दुआ का, ये हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, ये दुआया असलूब में है, और ये अल्लाह के आगे जो हम अभी पहली स्लाइड में था भी ना कि एक इदराक है रब ताला का, इदराक के बाद इल्तिजा है और फिर दुआ है, तो ये एक दुआया है, दुआ है पूरी, और पूरा का पूरा कुरान इसके आगे जवाब दुआ बन के आता है। जैसे ही आपने हिदायत मांगी अल्लाह से, एक ही चीज आप मांग रहे हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम,
अल्लाह हमें हिदायत दे दें, और उसका जवाब बनकर आया आगे पूरा कुरान, ज़ालिकल किताब ला रैब फी हुदल्लिल मुत्तकीन, हिदायत है मुत्तकियों के लिए, उसका जवाब आ गया आगे फौरन। तो ये रब का एहसान है कि उसने एक कलमा सिखाया, दुआ सिखाई, और उसका फिर जवाब भी अता फरमाया। ठीक है जी, ठीक है। अच्छा, इसी में एक और बात भी समझ लें, थोड़ी सी जवाब में लंबा इसलिए दे रहा हूँ कि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसी में एक और भी बात भी समझ लें कि इसी से आपको अपनी थॉट प्रोसेस के लिमिटेड होने का इदराक भी होता है कि मैं कहीं पर भी पहुंच जाऊं, मेरे लिए बड़ा मुश्किल है रब ताला की जात का सही इदराक, तो रब ताला ने मेरी रहनुमाई फरमाई उसमें। और मैंने लास्ट टाइम पढ़ा था कि पॉइंट ए टू पॉइंट बी मैंने पहचान लिया, इब्तदा मेरी कहाँ से है, रब ताला से है, मेरी इंतहा कहाँ जाके होगी, मालिक यौमिद्दीन पे, जहां जाके मेरा एंडिंग नोट है, इन बिटवीन मेरा क्या मिशन होगा, मेरा क्या विजन होगा, वो अल्लाह ताला ने क्लियरली बता दिया। इन बिटवीन मुझे चाहिए, मेरा जो मिशन है, मेरी मुझे मिशन है मेरा क्या, कि उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया, अब उन लोगों का ये मेरा मिशन है, इस मिशन को अकम्प्लिश करने के लिए मेरे साथ अल्लाह ताला ने एक चीज मुझे कहा कि मांगो, वो हिदायत है, और हिदायत करते हुए दो चीजें मेरी मेरे विजन में रहनी चाहिए, वो इबादत और इस्तियानत है। ये बात हम आगे समझेंगे इंशाल्लाह अगले लेक्चर में। जजाकअल्लाह जी। आमिर भाई, एक और सवाल है कि अल्लाह देख रहा है ये यकीन है, और नमाज में ऐसे होना कि जैसे अल्लाह को देख रहे हैं ये कन्विक्शन है, इसको समझने के लिए कहा है उन्होंने। इसके लिए बहुत बेहतर होगा कि वो हदीस जिब्राइल है जिसमें हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक दफा तशरीफ लाए थे, तो उन्होंने क्वेश्चन किए थे तीन, कि इस्लाम क्या है, ईमान क्या है, एहसान क्या है, तो वो पढ़िएगा, उसमें आपको जवाब मिल जाएगा। उसमें एहसान का मामला ये था कि आप ऐसे इबादत करें अल्लाह की, का अन्ना तरा हो के, तो आप उसे देख रहे हैं, ठीक है, और अगर तुम नहीं देखते तो वो तो तुम्हें देखता ही है, तो ये लेवल है इसके, तो आप खुद सोच लें, यानी कि ऐसे ही है, आप इसको लेम एंड टर्मिनोलॉजी पे ऐसे समझ सकते हैं, लेकिन मैं बहुत ज्यादा पिन पॉइंट इसको करके इसलिए नहीं कह सकता कि हम अपनी जात की हद तक तो इन चीजों को ऐसे समझ सकते हैं, लेकिन जब आप वैसे डिटेल में देखते हैं तो दे आर मच मोर देन दैट। अल्लाह ताला के यहाँ हर लफ्ज के पीछे एक बाकायदा मफहूम और एक मायनी होता है, जिस तरह अभी हमने एक और लफ्ज अभी आएगा सूरह हुजरात में, इस्लाम में और ईमान में भी फर्क है, कुल लम तुमिनु, कि तुम हरगिज ईमान नहीं लाए हो, वलाकिन कुलू असलमना, कि हम तो इस्लाम लाए, ये बदुओं से कहा है रब ताला ने, तो वहां जाके ये बात भी आएगी कि इस्लाम में और ईमान में भी फर्क हो जाता है, इस्लाम जनरलाइज है, इस्लाम ईमान स्पेसिफाइड है। फिर हम पढ़ेंगे जब सूरह फुरकान में इबादुर्रहमान, ये एक नई कैटेगरी सामने आएगी हमारे सामने, रहमान के बंदे जिनको अल्लाह ओन कर रहे हैं, जिनको जिनकी खसूसियात अल्लाह ताला ने बताई है, जिसमें से पहली शर्त ही जो है ना, उधर ही बंदा फेल हो जाता है, यमशूना आला दार देखा, जो जमीन पर ऐसे चलते हैं आजजी के साथ, हम्बलनेस के साथ, जस्ट ऐसे कि जैसे हर वक्त अल्लाह के दरबार में अल्लाह को देख रहे हैं, ऑल द टाइम, एवरी इंस्टेंट ऑफ टाइम, उनकी निशानी है, अल्लाह ताला ने पहली निशानी ये बताई है। तो ये बहुत सारी चीजें हैं, मुख्तलिफ आती हैं, पराये में आती हैं, तो आप फिक्र मत करें इसको, बस जो बात इंपॉर्टेंट है वो ये है कि हमारा यकीन कितना है। ईमान तो हम सारे ले आए, ईमान और इस्लाम बाज़ूकात इंटरचेंजली भी इस्तेमाल होते हैं कुरान में, ईमान तो हम सब ले आए हैं अल्लाह ताला की ज़ात पर, लेकिन यकीन कितना है आखिरत में, तो इसी पे हिसाब होगा, और दुनिया का एक्शन इसी के ऊपर डिपेंडेंट है। ठीक है जी भाई, जी शबनम, आपका हैंड रेज है दोबारा। जी, ठीक है, ये भी सवाल आता है कि अल्लाह के बारे में, नाउज़ बिल्ला, कि अल्लाह वो है जो अपनी तारीफ खुद करवाते हैं, अल्लाह को पसंद है अपनी तारीफ करवाना, तो ऐसे सवालों का कैसे आप कैसे जवाब देंगे? नहीं, आपने पहली बात ये कि आपने करीजियस क्वेश्चन पूछा है, और देखें इसमें शैतान जो है ना वो कंटिन्यूअसली आपको दोनों एंगल से पकड़ता है, इधर से भी और उधर से भी, लेकिन एनीवेज उसमें कोई हर्ज नहीं है कि आपके सामने जब इस किस्म का क्वेश्चन आए कि अल्लाह ताला खुद आपसे अपनी तारीफ करवाता है, तो इसका बड़ा सिंपल सा मायनी मैं आपको बताता हूँ। मुझे आप ये बताएं कि आप एक बच्चे को रेज करती हैं, ठीक है, आपने उसको क्या बताया कि आप क्या हैं, उसकी आप उसकी मदर हैं, बिलफर्स में एक हाइपोथेटिकल केस,
बना रहा हूँ, ठीक है। आपने कहा कि जी मैं आपकी मदर हूं और आपकी मदर के ये हकूक है, ये आपने बताया ना उसे, आप बता रही हैं उसे, तो जी। ठीक है, आप किस लिए बता रही हैं उसे? इसलिए कि वो नासमझ है, उसे कुछ नहीं पता, ऐसा ही है। अगर आप उसको छोड़ दें तो वो धक्के खा खू के सीखेगा और हो सकता है डीटेट भी हो जाए, सब कुछ पॉसिबल है ना। बेस्ट पॉसिबल किया है कि आप उसकी परवरिश करते हुए ही उन तमाम अमूर का ख्याल रखें उसकी परवरिश में, और आप उसको बता दें कि तुम्हारी माँ ये है तो मेरे साथ तुम्हारा ये ताल्लुक होगा। तो क्या ये आपने गलत किया उसके साथ या ठीक किया? ठीक किया, लेकिन इतना तक तो है। उसके बाद जो है कि तारीफ करवानी, पत्नी जी अच्छा, तारीफ भी किया। अब बड़ाई देखें दिखाना। इसमें, हाँ जी बिल्कुल। अच्छा अब इसमें आपके सामने आपने आप पहचान है आपकी ना, ठीक है। अब ये जो मैंने आपको एग्जांपल दी ना, इसमें दोनों एंटिटी सेम है, आप भी और आपका बच्चा भी, आप दोनों में बायोलॉजिकली कोई फर्क नहीं है, यू बोथ आर सेम, ठीक है। आपका ओरिजिन सेम, आपकी क्रिएशन सेम, आपका पर्पस सेम, एवरीथिंग इज सेम, तो वहां पर आपकी चीज भी उतनी ही लिमिट होगी। लेकिन जब मेरा और मेरे रब का जो ताल्लुक है ना, वो बियॉन्ड इमेजिनेशन है। मैं उसकी उस जात के अंदर, जिस तरह अल्लाह ताला कहते हैं ना, मुझे याद एग्जैक्ट रेफरेंस याद नहीं आ रहा, लेकिन अगर अल्लाह ताला तमाम के तमाम इंसान अल्लाह ताला की इबादत करें तो अल्लाह को कोई फर्क नहीं पड़ता, तमाम की तमाम दुनिया पूरी नौ इंसानी अल्लाह की मुखालफत पर उतर आए अल्लाह को फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ तो ये वाला ताल्लुक है, यहाँ तो ये बात हो ना कि मेरी तारीफ से रब ताला को कोई फर्क पड़ रहा हो, यहाँ ये वाला एलिमेंट ही नहीं है, यहाँ एलिमेंट ही दूसरा है कि उस रब की पहचान से, उसकी तारीफ से और उसको पहचानने से मेरी जात पे फर्क पड़ रहा है। आप इसको इस एंगल पे आके देखें, रिसीविंग एंड पर आकर, आप अब गिविंग एंड पे ना देखें ना, आप जरा रिसीविंग एंड से देखें कि इस सारी एक्सरसाइज का फायदा किसे हुआ, मुझे या अल्लाह को? अगर आप कहें अल्लाह को फायदा हुआ कोई तो मुझे प्रूफ कर दें, अगर आप कहें कि नहीं ये फायदा तो वाकई तो मुझे हो रहा है, तो ये फायदा मेरा है तो ये भी उसकी ब्लेसिंग की, उसकी रहमत की एक सिफ्त है जो जाहिर हो रही है। अगर वो ये भी ना करे तो फिर क्या होगा? और इसी के साथ दूसरी बात ये जहन में रखिएगा कि आप को मैं एक और बात जो बतानी मकसूद है इसमें, जो लास्ट में जिक्र हुआ था कि इन सब चीजों के पीछे एक फिलोसॉफिकल एंगल भी मौजूद है। दुनिया में जो अल्लाह की या उसकी माबूद की, अल्लाह की जो डेफिनेशन है ना फिलोसॉफिकल, या वो लोग जो रब का इंकार करते हैं, वो कहते ये हैं कि हजरत इंसान इस दुनिया में जब था, ट्राइबल लाइफ गुजार रहा था या बिल्कुल अपनी प्रिमिटिव एज गुजार रहा था, उसमें उसके सामने दरिया थे, जंगल थे, पहाड़ थे, जानवर थे, तो आउट ऑफ फेयर उसने एक हाइपोथेटिकल वजूद क्रिएट कर लिया जिसको इसने बाद में गॉड का नाम दे दिया, और वो उससे डरने लग गया, और इस तरह से गॉड का तारुफ हासिल किया हजरत इंसान ने, ये साइंटिफिकली वो या फिर जो इलाहात प्रस्ताना नजरिया है। अल्लाह ताला ने उसको रोजे अव्वल से ही क्लियर किया हुआ और नेगेट किया हुआ है, अल्लाह ताला ने इसको 180 डिग्री पे जाके बदला हुआ है कि अल्लाह ताला ने तारुफ ही रब का वो करवाया, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें तमाम शुक्र उस जात का है, उस अल्लाह का है। अल्लाह ताला ने कहा है कि ये वो जात है जो रहमान है और रहीम है, इसका वो तारुफ जो तुम करवा रहे हो वो 180% गलत है, और अल्लाह ताला ने उसका जो अपना तारुफ करवाया वो उन तमाम नजरियात को किल करते हुए करवाया। फिलोसॉफिकली भी आप देखते हैं तो आप इसी एंगल पे पहुंचते हैं, आप फिजिकली भी देखते हैं आप इसी एंगल पे पहुंचते हैं, आप रेशियो प्रोपोर्शन में देखते हैं आप तब भी इसी एंगल पे पहुंचते हैं, आप कायनात की पिनहाइयों पे गौर करते हुए इस टाइम एंड स्पेस की बाउंड्री से बाहर जाके देखते हैं तब भी यही पहुंचते हैं। हमारा मसला सबसे बड़ा इस थॉट प्रोसेस में ये है कि हम अल्लाह ताला को अपने साथ इस टाइम एंड स्पेस के अंदर क्रिएट कर लेते हैं अपनी अकल को, क्योंकि हमारी अकल लिमिटेड है, वो इस टाइम एंड स्पेस के अंदर कैद है, तो हम अल्लाह की जात को भी इस टाइम एंड स्पेस पे लिमिट करके सोचने की कोशिश करते हैं जहां से हमारा बुनियादी मसला शुरू होता है।
जिस दिन हम, जो मैं इकबाल का शेर भी पढ़ रहा था ना, कि जिस दिन हम इस एंगल पर आ जाएंगे ना कि ना जमा है ना मकान, ला इलाहा इल्लल्लाह, कि ये जमानो मकान, ये टाइम एंड स्पेस तो एग्जिस्ट ही नहीं करते, रब तला की जात तो इससे बाहर है बहुत, तो तब जाके आपको इन चीजों की रेशो प्रोपोर्शनैलिटी का अंदाजा होता है, तब आपको अपने वजूद का पता लगता है। जब आपको अपने वजूद की लिमिट लिमिट लिमिटेड होने का पता लगता है, तो तब जाके आपको ये पता लगता है कि वो जात इस कदर बड़ी है कि मेरे होने ना होने से उसकी जात को कोई फर्क नहीं पड़ता, ये टोटल जो कुलियतन फर्क पड़ रहा है टोटली, ये मुझे मेरी जात को पड़ रहा है, और इस वजह से मुझे मेरे रब ने अपने साथ कनेक्ट होने के लिए ये कलिमात सिखाए। तो फिर आपके सामने इसका एंगल एहसान की रविश का आएगा, ये तो रब का यही एहसान है कि उसने इतनी छोटी चीज भी मुझे सिखाई है। तो ये सोचने का एक एंगल है बहन, जो आप जब फर्दर जी जी गौर करेंगे, जितना आप पहचानते जाएंगे, आपके सामने क्लियर होता जाएगा। ये जो एथिस्ट है फिर वो क्यों नहीं बिलीव करते इस चीज को, क्यों नहीं मानते फिर वो? जैसे कि मुझे जी पता है मेरी लिमिटेशंस है और मुझे जो है रब ताला की हर हर चीज में जरूरत है, मुझे उसके इलावा जी नहीं, लेकिन जी एथिस्ट क्यों नहीं मानता? एथियस क्यों नहीं मानता? देखें, उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि वो हर चीज का जवाब अपनी अकल से ढूंढने की कोशिश करता है। वो हिदायत की जो तीन चार फॉर्म्स मैंने बताई थी, वो उस चौथी पे उसको तस्लीम ही नहीं करना चाहता, वो अपने आप को सरेंडर ही नहीं करता कि उन सवालों का जवाब ढूंढे जो उसके सामने नहीं है। अब वो तमाम दलायल हकीकी, दलायल हकीकी जो उसके सामने आते हैं, अब वो अपनी जाहिर की कैलकुलेशन के ऊपर उसका इनकार किए चला जाता है। बेसिकली देखा जाए तो, मैं आपको बताऊं ऑनेस्टली, अगर आप इसको एक और एंगल से देखें ना, तो एथियस्ट भी तो अपनी अकल को अपना रब बनाकर बैठा हुआ है, तो वो जिस अकल की सारी बातें मान रहा है, ठीक है, तो वो यही काम अगर करके अपनी अकल की बजाय अपने रब की बातें मानना शुरू कर दे, तो वो मसला सिर्फ यही है कि गॉड उसने भी बनाया हुआ है, गॉड हर बंदे का होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता, वो सिर्फ कनेक्शन है उसका कि उसको कैसे वो कनेक्ट करता है लॉजिकली और उसको अकली तौर पे या तफक्करी तौर पे। लेकिन बहरहाल अब मसला ये है कि अगर हिदायत उसके नसीब में ना हो, तो मैं और आप मिलकर तो नहीं दे सकते। स्टीफन हॉकिंग को देख लें, थ्योरेटिकल फिजिक्स में सारा कुछ करने के बाद भी आखिर तक यही कहता रहा कि गॉड इज डेड माज अल्लाह, तो क्या कह सकते हैं इसमें, अब हिदायत ही किसी के नसीब में ना हो। लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है कि मेरा लेकिन कोई आमिर बहुत ज्यादा भाई, ना इससे इतना ज्यादा वास्ता पड़ा नहीं है कि मैं कोई बहुत ज्यादा इसका उस तरह से आंसर कर पाऊं इस क्वेश्चन। जी इसमें एक बात है ना कि कौन अकल वाला है, ये तो हम अल्लाह से ही पूछेंगे ना। ऐसे ही अल्लाह है, तो कह जाहिर रहा है कि बात है। वो जाहिल हैं, वो अकल नहीं रखते। जी जी ऐसे, जी तो अगर ऐसे, हम वो अपनी अकल को डेफिनेशन खुदा वेस्ट बना से लेते लेंगे हैं। अकल की, तो फिर तो वो हाँ हमें ऐसे अकिल ही, नजर आएंगे, लेकिन अगर रब से जी ऐसे लेंगे तो ही, फिर हमें लगेगा कि उनसे बड़ा कोई जाहिल जी नहीं है ऐसे या लाइल नहीं है। जी। नहीं, इनका क्वेश्चन थोड़ा सा जी डिफरेंट था ना, कि ये सारी बातें फिर जो एथियस्ट हैं, व्हाई डोंट दे बिलीव इन इट, तो वो वही वाली बात है कि वो अपनी अकल को खुदा बना लेते हैं। वो आप वाली बात, आपके अकल की डेफिनेशन उनके यहाँ क्या है और रब के यहाँ क्या होगी, तो दैट्स ट्रू। लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है कि सवाल वैलिड है, मैं इस पर थोड़ा सा मजीद भी गौर करूंगा, इंशाल्लाह किसी से डिस्कस करूंगा फर्दर इंशाल्लाह। ठीक है क्योंकि मेरे सामने जी, ऐसा मसला आया था कि जैसे मतलब इन सब बातों से उन लोगों को ऐसे जलन, जैसे आग से चटका लगता है ना, उसी तरीके से उनको ऐसा लगता है। फिर वो रिएक्शन में इतना बुरा मतलब बोलते हैं ना अल्लाह ताला के ऊपर, कि मतलब कुछ भी बोलते हैं, समझ में नहीं आता। मतलब इतना इतना बुरा बोलते हैं कि मतलब वही जैसे बताया अल्लाह ताला को जो है वो ऐसे है जो अपनी तारीफ जी खुद जी करवाते जी हैं। इसके अलावा बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजें, वो मतलब बस तो मैं समझ नहीं इनकार आता कि करना कहाँ से चाहता आ रहे हैं, मतलब हूँ। हाँ क्या क्या थिंकिंग है कि। जी, ठीक है, ठीक है, जजाक अल्लाह जी। सफान भाई, टाइम हो 11 बज रहे हैं, मेरा ख्याल है कि वी नीड टू जज़ाकअल्लाह खैर आमिर भाई। तो जी। इंशाल्लाह अगर इसके अलावा किसी गाइज आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस हों इससे रिलेटेड, तो आप लोग इंफॉर्मेशन वारफेयर में बेशक डिस्कशन जो है ना इस मौजू के ऊपर कर लिया करें। और इसके अलावा भी आप लोग अगर मज़ीद बेहतर सवाल बना सकते हैं, इन्हीं में से कुछ वॉलंटियर ऐसे भी आ जाएं सामने जो खुद से ही जो जितने भी हम लोग लेक्चर्स ले रहे हैं ना, इन सब का लुबे लुबाव निकाल कर कोई सवाल बनाएं और फिर उसमें डिस्कशंस किया करें आप हज़रात, ताकि एक तो यह है कि आपकी तकरार भी हो जाएगा बार बार, जब डिस्कशंस में आती है एक पॉइंट तो उसमें तकरार जो है ना वो अच्छे तरीके से हो जाता है। जी तो
तो इसके हिसाब से इंशाल्लाह हम लोग आज का काम करते हैं। तो आमिर भाई दुआया कलमात के साथ इंशाल्लाह फिर हम आपको इजाजत दे देते हैं। बहुत शुक्रिया, जजाक अल्लाह, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक। जजाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।